بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. یہ لوگ آپ سے نبی غنیمتوں کا حکم دریافت کرتے ہیں, آپ فرما دیجئے کہ یہ غنیمتیں اللہ تعالیٰ کی ہیں اور رسول اللہ کی ہیں, تو تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور اپنے باہمی تعلقات کی اصلاح کرو اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اگر تم ایمان والے ہو. سامعین اب اس آیت کی تفسیر سماعت کیجئے. سورہ انفال میں کل 75 آیتیں ہیں, 1631 کلمات ہیں اور 5294 حروف ہیں. واللہ اعلم. مال غنیمت کے احکام اور اس کو نسل کہنے کی وجہ سے ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں, جیسا کہ امام بخاری نے اپنی صحیح اور مسلم نے اپنی صحیح میں نقل کیا ہے کہ انفال مال غنیمت کو کہتے ہیں اور کہا کہ سورہ انفال غزوہ بدر میں نازل ہوئی ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا ہے کہ انفال وہ غنیمت ہیں کہ وہ کسی کا حق نہیں, صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ سے جب کوئی بات پوچھی جاتی تو کہتے کہ نہ میں اجازت دیتا ہوں نہ منع کرتا ہوں. پھر ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی قسم, اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو منع کرنے والا, حکم دینے والا اور حلال و حرام کی تشریح کرنے والا بنا کر بھیجا ہے. قاسم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے پاس ایک آدمی آیا اور انفال کے بارے میں آپ سے سوال کیا. آپ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ انفال یہ ہے کہ ایک آدمی جنگ میں دوسرے کو مار کر اس کا گھوڑا اور ہتھیار مال غنیمت کے طور پر لے لے. اس آدمی نے پھر سوال کیا تو آپ رضی اللہ عنہ نے پھر ویسا ہی جواب دیا. پھر اس نے سوال کیا تو آپ رضی اللہ عنہما کو غصہ آ گیا اور آپ اس پر حملہ کرنے کے قریب ہو گئے. پھر ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا کہ اس کی مثال تو اس شخص کی طرح ہے جس کو عمر رضی اللہ عنہ نے مارا تھا, حتیٰ کہ خون اس کی ایڑی اور پاؤں پر بہنے لگا تھا. تو اس آدمی نے کہا کہ کیا تم بھی وہ نہیں ہو کہ عمر رضی اللہ عنہ کا بدلہ اللہ تعالیٰ نے تم سے لیا ہے؟ یہ اسناد صحیح ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہما نے نفل کی تفسیر اس مال سے کی جو جنگ میں چھینا ہوا مال امام بعض اشخاص کو اصل غنیمت کے تقسیم کے بعد کچھ اور زیادہ دے دیتا ہے, اور اکثر فقہا نے بھی انفال کا مطلب یہی اخذ کیا ہے. لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس پانچویں حصے کے بارے میں پوچھا جو چار حصے خارج کرنے کے بعد رہ جائے, تو یہ آیت اتری. یسألونک عن الانفال. ابن مسعود رضی اللہ عنہ اور مسروق رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ انفال کا اطلاق بروز جنگ چھینے ہوئے مال پر نہیں بلکہ جنگ کی صفے قائم کرنے سے پہلے ہوتا ہے, کیونکہ وہ تو ایک قسم کی زیادتی ہے. ابن مبارک رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ مطلب یہ ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے لوگ اس لونڈی, غلام, سواری اور سامان وغیرہ کے بارے میں پوچھتے ہیں جو بغیر جنگ کے مشرکین سے مسلمانوں کو ملا ہو, تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے, وہ جیسا چاہیں اس کا مصرف کریں. اسی نتیجہ نکلتا ہے کہ وہ مال فی کو انفال سمجھتے ہیں, اور فی وہ مال ہے جو کفار سے بغیر قتال اور بغیر لڑے بھیڑے حاصل ہو. اور دوسرے لوگوں کا خیال ہے کہ فرایا سے جو مال مل جائے وہ انفال ہے, یعنی مسلمان کافروں سے لڑنے کے لیے گئے ہوں اور کافر لڑنے کے بغیر اپنا مال و متاع اور سامان وغیرہ چھوڑ کر بھاگ گئے ہوں اور یہ مال مسلمانوں کے ہاتھ آ گیا ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس لشکر کے ساتھ نہ ہو. یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس سے مراد لشکر کے کسی رسالے کو اس کی کارگزاری کے عوض میں یا اس کے حوصلہ افزائی کی خاطر امام وقت انہیں عام تقسیم سے کچھ زیادہ دے دے. سنن نبی داؤد میں ہے کہ سعد بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ نے آج مجھے مشرکین کی ہزیمت یعنی ان کی ہار سے شفا بخشی ہے, اب یہ تلوار مجھے بخش دیجئے. تو رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ تلوار نہ تمہاری ہے نہ میری, اس کو رکھ دو. میں نے رکھ دی اور واپس ہوا اور دل میں خیال کر رہا تھا کہ مجھے نہیں ملی تو کوئی ایسا شخص پالے گا جو مجھ جیسا مستحق نہیں اور جس نے نہ ایسی مصیبت برداشت کی جیسی میں نے, کہ یہ کہا ہے کسی نے مجھ کو پیچھے سے آواز دی. میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا اور عرض کی اللہ کے رسول, کیا کوئی وحی نازل ہوئی ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا,
तुमने मुझसे तलवार मांगी थी लेकिन वो मेरी थी नहीं कि तुम्हें देता, अब अल्लाह ताला ने वही के जरिए मुझे दे दी है तो लो अब तुम्हें देता हूँ। अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी है कि यसअलूनक अनिल अनफाल कुल अनफाल लिल्लाह वर रसूल। सही मुस्लिम में सआद रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कहते हैं कि मेरे बारे में चार आयतें उतरी हैं। जंगे बद्र में एक तलवार पर मैंने कब्जा किया था, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा ये तलवार मुझे बख्श दीजिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया जहाँ से ली है वहीं रख दो। रसूलुल्लाह ने दो दफा कहा, मैंने फिर दरख्वास्त की तो रसूलुल्लाह ने फिर यही कहा। चुनाचे सूरह अनफाल वाली आयत उतरी और मुझसे मुताल्लिक दूसरी आयत है वस्सैनल इंसाना बिवालिदैह और तीसरी आयत इन्नमल खमरु वल मैसर और चौथी आयत वसीयत। मालिक इब्न रबीआ रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि बद्र के रोज इब्न आइद की तलवार मेरे कब्जे में आई जिसका नाम मुर्ज़बान था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि अपना अपना लूटा हुआ माल वापस रख दो तो मैंने भी ये तलवार रख दी और रसूलुल्लाह की आदत शरीफा थी कि कोई कुछ मांगे तो सवाल रद्द नहीं करते थे। अरकम रजी अल्लाह अन्हु ने यह तलवार देखकर रसूलुल्लाह से मांग ली और रसूलुल्लाह ने वो तलवार उन्हें दे दी। नुज़ूल आयत का दूसरा सबब। सुनन इब्न माजा में अबू उमामा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कहते हैं कि अनफाल के बारे में मैंने उबादा रजी अल्लाह अन्हु से सवाल किया तो उन्होंने कहा हमारे साथ मुजाहिदीन बद्र भी थे और ये आयत उस वक्त उतरी है जबकि अनफाल के लिए हमें इख्तिलाफ पड़ गया और हम आपस में तेज व तल्ख बातें करने लगे तो बात अल्लाह ताला ने हमारे हाथ से ले ली और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दी। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये माल गनीमत मुसलमानों में बराबर बराबर तकसीम कर दिया। सुनन तिर्मिज़ी ने इब्न माजा वगैरह में उबादा बिन सामित रजी अल्लाह से मरवी है कहते हैं कि मैं बद्र वाले दिन में रसूलुल्लाह के साथ शरीक था। अल्लाह ताला ने दुश्मन को शिकस्त दे दी। अब एक जमात ने तो दुश्मनों का ताकुब किया और भागतों को कत्ल किया और एक जमात लश्कर पर आ पड़ी कि उनका मुहासरा कर रही थी और एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घेरे में लिए हुए रसूलुल्लाह की हिफाजत कर रही थी कि कहीं दुश्मन गजंद न पहुंचाए। जब रात हो गई और माल गनीमत तकसीम करने लगे तो जिन लोगों ने माल गनीमत को समेट कर महफूज किया था कहने लगे कि इसके सिर्फ हम हकदार हैं और जो दुश्मन के ताकुब में गए थे उनका कहना था कि हम दुश्मन की शिकस्त का सबब हैं इसलिए सिर्फ हम हकदार हैं और जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की थी वो कहते थे कि हमको इस बात का सख्त अंदेशा था कि कहीं रसूलुल्लाह को गजब न पहुंचे इसलिए हम तो एक बहुत ही अहम काम में मसरूफ थे। चुनाची आयत उतरी कि अनफाल तो अल्लाह ताला और अल्लाह ताला के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, बस अल्लाह ताला से डरो और आपस में सुलह कायम रखो। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों में इसकी तकसीम कर दी और रसूलुल्लाह की आदत थी कि जब दुश्मन पर होते तो उसी रोज वही चौथाई माल गनीमत तकसीम कर देते और जब वापस हो चुकते तो तिहाई की तकसीम कर देते और अपने लिए उसको नामुनासिब समझते। सुनन नबी दाऊद ने इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से मरवी है कहते हैं कि जंगे बद्र के रोज रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जो ऐसी ऐसी कारगुजारियां बताएगा उसको ऐसा ऐसा इनाम मिलेगा। अब नौजवान तो अपनी कारगुजारी बताने की कोशिश में लग गए और बूढ़ों और उम्र रसीदा लोगों ने मोर्चे और झंडे संभाल लिए और जब माल गनीमत आया तो जिसके लिए जो वादा किया गया था वो लेने के लिए आया। बूढ़ों ने कहा तुमको हम पर तरजीह नहीं हो सकती, हम तुम्हारे पुष्ट पनाह बने हुए थे, अगर तुम्हें हजीमत होती तो हमारे ही पास तुमको पनाह मिलती। बात बढ़ गई, झगड़ा हुआ तो अनफाल वाली यही आयत उतरी। फिर इरशाद बारी ताला है वअलमु अन्नमा गनीमतुम मिन शैइन फअन्ना लिल्लाहि खुमुसा, यानी जो माल गनीमत तुमको मिला है उसमें पांचवा हिस्सा अल्लाह ताला का है। इमाम अबू उबैद रहिमहुल्लाह ने अपनी किताब अल अमवाल अशरईया में लिखा है कि अनफाल माल हाय गनीमत को कहते हैं और हर वो माल जो हर्बियों से मुसलमानों को मिले। अनफाल पर सबसे पहले तो रसूलुल्लाह का हक है जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमा दिया है। रसूलुल्लाह ने यौम बद्र में उसकी तकसीम हक़ हिदायत बारी ताला खुमुस निकाले बगैर की थी जैसा कि हदीस साद में हम जिक्र कर चुके हैं। फिर इसके बाद आयत खुमस नाजिल हुई है तो पहली आयत मनसूख हो गई। इब्न ज़ैद का बयान है कि मनसूख नहीं हुई बल्कि वो भी कायम है। अबू उबैद रहिमहुल्लाह कहते हैं कि इस बारे में और भी हदीसें हैं।
अनफाल मुश्तमिया माले गनीमत को कहते हैं, लेकिन इसमें से खुमुस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहल के लिए मखसूस है, जैसा कि कुरान में है और हदीसों में है। अनफाल कलाम अरब में हर वो एहसान है जो मुस्लिम ने महज सुलूक के तौर पर किया हो और उस पर एहसान करना वाजिब न हो। यही है वो माल गनीमत जिसको अल्लाह ताला ने मुमिनीन के लिए हलाल कर दिया है, और ये वो चीज है कि हम मुसलमान ही इससे मखसूस हैं और मुसलमानों से पहले दूसरी उम्मतों पर माल गनीमत हलाल नहीं था। चुनाचे सही बुखारी और मुस्लिम में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुझे खुमस का हकदार बनाया गया है कि मुझसे पहले किसी को खुमस नहीं दिया गया था, यानी माल गनीमत। अबू उबैद रहिमहुल्लाह कहते हैं कि इमाम अगर फौज के अफराद को कोई इनाम दे जो उनके मुकर्रर हिस्से के अलावा हो तो उसको नफिल या अनफाल कहते हैं, और ये उसका कारगुजारियों और दुश्मन पर जोरदार हमले का लिहाज करते हुए होता है। ये नफल जो इमाम की तरफ से एतराफ हुस्न कारगुजारी के तौर पर मिलता है, चार तरीकों पर होता है। हर तरीका अपनी जगह पर दूसरे तरीके से अलग है। एक तो मकतूल का लूटा हुआ माल असबाब, उसमें से कोई पांचवा हिस्सा नहीं निकाला जाता। दूसरा वो नफिल जो पांचवा हिस्सा अलग करने के बाद दिया जाता है, मसलन इमाम ने कोई छोटा सा लश्कर दुश्मन पर भेज दिया, वो गनीमत का माल लेकर पलटा तो इमाम उसमें से उस लश्कर को चौथाई या तिहाई अपने हस्ब सवार की तकसीम कर दे। तीसरा ये तरीका कि जो खुमुस से निकाल कर बाकी तकसीम किया जाने वाला है, इसमें से अपने हस्ब सवार दीद और हस्ब कारगुजारी जिसको जितना मुनासिब समझे दे और बाकी तकसीम कर दे। चौथी सूरत ये कि सारी गनीमत में से नफिल दे कबल इसके कि खुमुस निकाले, और ये सकाओं, चरवाहों, साइसों और दीगर मजदूरों का हक होता है। गर्ज ये कि कई सूरतों से इसकी तकसीम होती है। इमाम शाफी रहिमहुल्लाह कहते हैं कि माल गनीमत में से पांचवा हिस्सा निकालने से पहले मुजाहिदीन को मकतूलीन का जो सामान और माल वतान दिया जाता है वो अनफाल में दाखिल है। दूसरी वजह यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो हिस्सा जो पांचवे हिस्से में से पांचवा हिस्सा था, उसमें से रसूलुल्लाह जिसे चाहें और जितना चाहें अता फरमाएं, ये भी नफिल है। बस इमाम को चाहिए कि दुश्मनों की कसरत और मुसलमानों की किल्लत और इसी किस्म के जरूरी मौके का लिहाज रखते हुए तरीके सुन्नत की पैरवी करे। अगर ऐसी मसलहत दरपेश न हो तो नफिल निकालना जरूरी नहीं। तीसरी वजह यह है कि इमाम एक जमात काफिरों से लड़ने के लिए भेजता है और उनसे कह देता है कि जो शख्स जो कुछ हासिल करे उसमें से पांचवा हिस्सा तो अलग कर दे और बाकी ले ले, और ये बात जंग पर जाने से पहले ही बाहमी रजामंदी से तय पा चुकी होती है। लेकिन उनके इस बयान में जो कहा गया है कि बद्र की गनीमत का पांचवा हिस्सा नहीं निकाला गया, इसमें एतराज की गुंजाइश है। अली रजी अल्लाह ने फरमाया था कि दो ऊंटनियां वो हैं जो उन्हें बद्र के दिन पांचवे हिस्से में से मिली थी। ये रिवायत सही बुखारी और मुस्लिम की है। मैंने इसका पूरा बयान किताब सीरा में कर दिया है। अल्लाह का फरमान, फत्तकुल्लाह व अस्लिहू ज़ात बैनकुम, यानी ऐ मुसलमानों अपने उमूर में अल्लाह ताला से डरो और आपस में सुलह से रहो, न एक दूसरे पर जुल्म करो न दुश्मन बनो। अल्लाह ताला ने तुम्हें जो हिदायत और इल्म दिया है, क्या ये उस माल से बेहतर नहीं जिसके लिए तुम लड़ रहे हो? और अल्लाह ताला और अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तकसीम करते हैं वो अल्लाह ताला के हस्ब इरादा ही करते हैं। उनकी तकसीम अदल इंसाफ पर मबनी होती है। सुद्दी रहिमहुल्लाह कहते हैं कि अस्लिहू ज़ात बैनकुम के माने हैं कि आपस में लड़ो झगड़ो नहीं और गाली गलौज न बको। إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم। बिलाशुबा ईमान वाले तो ऐसे होते हैं कि जब अल्लाह ताला का जिक्र आता है तो उनके कुलूब डर जाते हैं, और जब अल्लाह ताला की आयतें उन पर पढ़कर सुनाई जाती हैं तो वो आयतें उनके ईमान को और ज्यादा कर देती हैं, और वो लोग अपने रब पर तवक्कल करते हैं। जो कि नमाज की पाबंदी करते हैं और हमने उनको जो कुछ दिया है वो उसमें से खर्च करते हैं,
सच्चे ईमान वाले ये लोग हैं, इनके लिए बड़े दरजे हैं, इनके रब के पास और मगफिरत है और इज्जत की रोजी। शामिईन इन आयतों की तफसील समाप्त कीजिए। ईमान कम और ज्यादा होता है, नीज अहले ईमान की सिफात। मुनाफिकीन जब फरीज़े सलात अदा करते हुए दिखाई देते हैं तो कुरान की आयतें जर्रा भर उनके दिल पर असर नहीं करती, न अल्लाह ताला की आयतों पर ईमान लाते हैं, न अल्लाह पर तवक्कल करते हैं, न नमाज पढ़ते हैं जबकि घर में होते हैं, न अपने माल की ज़कात देते हैं। अल्लाह पाक खबर देते हैं कि मुमिन ऐसे नहीं होते। मुमिनीन का वस्त इस आयत में यूं फरमाते हैं कि जब वो कुरान पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला के खौफ से उनके दिल कांप उठते हैं, जब आयतें उनके सामने तिलावत की जाती हैं तो तस्दीक करने के सबब उनका ईमान और बढ़ जाता है और वो अल्लाह ताला के सिवा किसी दूसरे पर भरोसा करते ही नहीं। मोमिन की हकीकी पहचान यही है कि किसी मामले में अल्लाह ताला का नाम बीच में आ गया तो उनके दिल कांप उठते हैं, वो अल्लाह के हुक्म की तामील करते हैं और अल्लाह की मना की हुई बातों से बाज रहते हैं। जैसा कि अल्लाह ने फरमाया, मोमिन लोगों से अगर कोई गुनाह का काम सरजद हो भी गया या हुदूद से उन्होंने तजावुज किया तो फौरन उन्हें अल्लाह ताला का ध्यान आ जाता है, वो अपने गुनाहों से इस्तग़फ़ार करने लगते हैं और अल्लाह ताला के सिवा गुनाहों को बख्शने वाले है ही कौन। गलती से गुनाह हो गया तो बार बार उस पर इकरार नहीं करते क्योंकि वो समझदार लोग हैं। और अल्लाह ने फरमाया कि जिनको अल्लाह ताला का सामना करने का खौफ दामनगीर है और ख्वाहिश नफ्सानी नाजायज तौर पर पूरी करने से वो बाज रहा तो जन्नत दर हकीकत उसी का हक है। चुनाचे सुब्दी रहमहुल्लाह मर्द मुमिन की तशरीह यूं करते हैं कि वो एक ऐसा शख्स है जो मासियत यानी नाफरमानी का इरादा करता है और उससे कहा जाता है कि अल्लाह ताला से डर तो उसका कल्ब कांप उठता है। उम्मीद दरदार रज़ी अल्लाह अन्हा कहती है कि दिल अल्लाह के खौफ ही से धड़कने लगते हैं और तन बदन में एक सूजिश सी हो जाती है, यही तो वजह है कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जब ये कैफियत तारी हो जाए तो बंदे को चाहिए कि उस वक्त अल्लाह ताला से अपने मकसद की दुआ मांगने लगे क्योंकि ऐसे वक्त की दुआ कबूल होती है। फिर इरशाद होता है कि कुरान सुनकर उनका ईमान बढ़ जाता है, जैसा कि दूसरे मकाम पर अल्लाह ने फरमाया, जब कोई सूरत नाजिल होती है तो कोई कहता है कि इस आयत से तुम मुसलमानों में से किसका ईमान बढ़ गया, तो बात यह है कि उसका ईमान बढ़ जाता है जो पहले ही से मोमिन है और जन्नत की खुशखबरी उसी के हक में है। इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह और दूसरे अइम्मा रहिमहुमुल्लाह ने इसी नौईयत की आयतों से इस्तदलाल किया है कि ईमान में ज्यादती और कमी हो सकती है, जैसा कि जमहूर अइम्मा अहले हदीस का मजहब है, बल्कि कहा गया है कि बहुत सारे अइम्मा का इसी पर इजमा है, जैसे शाफिई और इमाम अहमद इब्न हंबल और अबू उबैद कासिम इब्न सलाम रहिमहुमुल्लाह, जैसा कि हमने शरह बुखारी में बयान किया है। फिर आगे अल्लाह ने फरमाया वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, यानी अल्लाह के सिवा किसी से ये ईमान वाले उम्मीद ही नहीं रखते, अपनी पनाह अल्लाह ही को करार देते हैं, कुछ मांगते हैं तो अल्लाह ही से मांगते हैं और हर बात में अल्लाह ही की तरफ झुकते हैं, जानते हैं कि वो अल्लाह जो चाहेंगे वो होगा और जो न चाहेंगे वो न होगा, वो अकेले हैं, उनका कोई शरीक नहीं। मुल्क में तसर्रुफ चलाना अल्लाह ही के इख्तियार में है, अल्लाह के हुक्म के बाद किसी का हुक्म नहीं, वो बहुत जल्द अपने बंदों का हिसाब लेने वाले हैं। सईद इब्न जुबैर रहिमहुल्लाह कहते हैं कि तवक्कुल यानी भरोसा करना अल्लाह पर ईमान ले आने का समरा है, उसका फल है। अल्लज़ीना युक़ीमूना अस्सलाता मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून, मोमिनीन के एतिक़ाद का जिक्र करने के बाद अब उनके आमाल से आगाही दी जा रही है कि वो नमाज पढ़ते हैं और लोगों को देते दिलाते रहते हैं। ये दोनों आमाल ऐसे जबरदस्त हैं कि तमाम आमाल खैर पर मुश्तमल हैं। इकामत सलात अल्लाह ताला के हुकूक में से है। इकामत सलात कहते हैं नमाज की अपने औकात पर पाबंदी करने को और ये कि वजू में अच्छी तरह मुंह हाथ पांव धोए गए हों, रुकू और सजदा तादील अरकान के साथ अदा किए गए हों, यानी बिल्कुल सुकून और इत्मीनान के साथ, कुरान की तिलावत उसके आदाब के साथ हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तशहुद और दुरूद हो, ये है इकामत सलात जो युक़ीमूना सलात का मफहूम है। और युन्फ़िक़ून का मतलब ये है कि जो कुछ अल्लाह ताला ने दिया है कि अगर ज़कात के काबिल हो तो ज़कात दें और जो कुछ भी है लोगों को देते दिलाते रहें, बंदों के वाजिब और मुस्तहब माली हुकूक अदा करते रहें और अल्लाह ताला ने दिया है तो सबकी मदद करें,
کیونکہ سب لوگ اللہ تعالیٰ کی عیال ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو وہی بندہ سب سے زیادہ مقبول ہے جو مخلوق کو سب سے زیادہ نفع رکھتا ہے۔ تمہارے اموال اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے پاس گویا بطور امانت ہیں، اور بہت جلد تمہارا مال تم سے جدا ہونے والا ہے، اس لیے اس سے محبت نہیں ہونی چاہیے۔ اولئک هم المؤمنون حقا، ان صفات سے جو متصف ہیں وہی حقیقی مؤمن ہیں۔ قرآن عربی زبان میں نازل کیا گیا ہے، اور حقا کا لفظ ادبی حیثیت رکھتا ہے، جیسا کہ کہا جاتا ہے فلان سید حقا، یعنی فلاں حقیقی سردار ہے، اگرچہ قوم میں اور دوسرے بھی سردار ہیں، اور فلاں حقیقی تاجر ہے، اگرچہ اور تاجر بھی بہت ہیں، اور فلاں حقیقی شاعر ہے، اگرچہ اور بہت شاعر ہیں۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا لہم درجات عند ربہم، یعنی جنت میں ان کو بڑے بڑے درجے ملیں گے، جیسا کہ اللہ نے دوسری جگہ فرمایا اللہ تعالیٰ کے پاس ان کے بڑے درجے ہیں، اور جو کچھ وہ عمل کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے واقف ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف کر دیں گے اور ان کی نیکیوں کو قبول فرمائیں گے۔ اہل جنت میں سے بعض کے درجے بعض سے بالا تر ہیں، اوپر والے اوپر سے نیچے کے درجے والوں کو دیکھیں گے اور فخر نہیں کریں گے، نیچے والے اوپر والوں کو دیکھ کر حسد نہیں کریں گے۔ مسلم اور بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیین والوں کو نیچے والے اس طرح دیکھیں گے جس طرح کہ تم افق آسمان پر ستاروں کو دیکھتے ہو۔ لوگوں نے پوچھا اللہ کے رسول، کیا یہ انبیاء کے منازل ہیں؟ اور کسی اور کو کیا نہ ملیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں، اللہ تعالیٰ کی قسم وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور رسولوں کی تصدیق کی، وہ بھی اس کے مستحق ہیں۔ كما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون الى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون۔ جیسا کہ آپ کے رب نے اے نبی آپ کے گھر سے مصلحت کے ساتھ آپ کو روانہ کیا، اور مسلمانوں کی ایک جماعت اس کو گرا سمجھتی تھی، وہ اس مصلحت میں بعد اس کے کہ اس کا ظہور ہو گیا تھا آپ سے اس طرح جھگڑ رہے تھے کہ گویا کوئی ان کو موت کی طرف حاکم لیے جاتا ہے، اور وہ دیکھ رہے ہیں۔ اور تم لوگ اس وقت کو یاد کرو جبکہ اللہ تعالیٰ تم سے ان دو جماعتوں میں سے ایک کا وعدہ کرتے تھے کہ وہ تمہارے ہاتھ آ جائے گی، اور تم اس تمنا میں تھے کہ غیر مسلح جماعت تمہارے ہاتھ آ جائے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ منظور تھا کہ اپنے احکام سے حق کا حق ہونا ثابت کر دیں اور ان کافروں کی بنیاد کو قطع کر دیں، تاکہ حق کا حق ہونا اور باطل کا باطل ہونا ثابت کر دیں، وہ یہ مجرم لوگ ناپسند ہی کریں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جنگ بدر کا پس منظر اور دیگر تفصیلات، مفسرین نے اس میں اختلاف کیا ہے کہ کما اخرجک میں کما کے آنے کا کیا سبب ہے۔ بعض نے کہا ہے کہ آیت زیر ذکر میں تشبیہ دی گئی ہے مؤمنین کے باہمی صلح کے ساتھ ان کے اتقاء رب اور اطاعت رسول کے بارے میں۔ چنانچہ بات کا ڈھنگ یوں ہوتا ہے کہ جیسا تم نے غنیمتوں کے بارے میں اختلاف کیا تھا اور لڑ پڑے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارا فیصلہ چکا دیا تھا اور تم سب سے چھین کر تقسیم کا حق رسول اللہ کو دے دیا تھا، اور رسول اللہ نے عدل اور مساوات کے ساتھ تقسیم کر دی تھی، اور یہ بات تمہاری مصلحت کاملہ کی خاطر تھی۔ اسی طرح اس موقع پر جب دشمنوں سے لڑنے کے لیے تم کو مدینے سے نکلنا پڑا تو شوکت و جاہ والے بڑے لشکر سے لڑنا تمہیں ناپسند ہوا۔ یہ بڑا لشکر وہ تھا جو اپنے ہم مذہب کافروں کی مدد اور شام کو گئے ہوئے قافلے مال تجارت کی حفاظت کے لیے مکے سے نکل آئے تھے، اور اس جہاد کو ناپسند کرنے کا یہ نتیجہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ نے اسی جنگ سے تمہیں دوچار کیا، اور پہلے سے بغیر کسی قرارداد جنگ کے دشمن سے تمہیں بھڑا دیا، اور نتیجے میں تمہیں نصرت و ہدایت بخشی، جیسا کہ اللہ نے فرمایا قتال تم پر فرض کیا جاتا ہے اور یہ تمہیں ناپسند ہے،
लेकिन ये बहुत मुमकिन है कि तुम किसी बात को नागवार समझो और दरअसल तुम्हारी भलाई उसी में हो और तुम किसी बात को नापसंद करो और दर हकीकत नतीजे में वो तुम्हारे लिए मुझे साबित हो। तुम्हारी बेहतरी का इल्म तुम्हारे अल्लाह ताला को है, तुमको नहीं। बाद में इस तशरीह के ये माने बताए हैं कि जिस तरह तुम्हारे अल्लाह ताला ने हक तौर पर तुमको मदीने से बाहर निकलने में कामयाब किया है, हालांकि बाज मुमिनीन इस खुरूज से नाराज थे लेकिन उन्हें आना पड़ा, इसी तरह वो जंग से बाज रहना चाहते हैं और तुमसे इख्तिलाफ राय रखते हैं, हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय की हक्कानियत उन पर जाहिर हो चुकी थी। मुजाहिद रहिमहुल्लाह कहते हैं कि ये माने हैं कि जिस तरह मदीने से मजबूरन तुम लोग निकले, इसी तरह अमरे हक में वो रसूल से झगड़ते हैं। सुजी रहिमहुल्लाह कहते हैं कि ये आयत बद्र की लड़ाई में निकलने के बारे में नाजिल हुई। युजादिलूनका फिल हक बाद मा तबय्यना, बाद कहते हैं कि इसका मतलब ये है कि ऐ नबी, ये मुमिनीन आपसे लड़ने की नीयत से अनफाल के बारे में सवाल पैदा कर रहे हैं, जैसा कि बद्र के रोज भी इन्होंने आपसे मुजादला किया था और ये कहा था कि आप तो हमें काफिले से निमटने के लिए लेकर निकले थे, हमको गुमान भी न था कि हमें जंग करना पड़ेगी और न हम जंग के लिए तैयार होकर घर से निकले थे। मैं कहता हूँ यानी इब्ने कसीर कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने से अबू सुफियान के काफिले की राह रोकने के लिए निकले थे, क्योंकि आपको मालूम था कि ये काफिला मुल्क शाम से कुरैश के लिए बहुत सामान लेकर रवाना हो चुका है। चुनाचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को आमदा किया और 310 से कुछ ज्यादा आदमी लेकर निकल खड़े हुए और चश्मे बद्र की राह पर साहिल की तरफ चल पड़े। अबू सुफियान को रसूलुल्लाह के हमला करने की खबर हो चुकी थी, जो उस काफिले के उस वक्त सरदार थे और मुशरिक थे, अभी मुसलमान न हुए थे। उन्होंने बमबम बिन आमरू को मक्का भेजकर अहले मक्का को मदीने वालों के इरादे से आगाह किया। मक्के वाले तकरीबन 1000 आदमी लेकर निकले। अबू सुफियान काफिले को सैफुल बहर की तरफ से लेकर निकल गए और साफ बच गए। अब मक्के का ये 1000 लश्कर बढ़ता रहा, हत्ता के चश्मे बद्र के पास आकर पड़ाव डाला। अब मुसलमान और काफिर बगैर इसके के पहले से कोई करारदाद जंग हो आपस में घुस गए, क्योंकि अल्लाह पाक मुसलमानों का बोलबाला करना चाहते थे और हक व बातिल के दरमियान एक फैसला कुन जंग अल्लाह ताला के पेश नजर थी, जैसा कि ये बयान अनकरीब आने वाला है इंशाअल्लाह। गर्ज ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये खबर मिली कि मक्के से एक बड़ा लश्कर उनसे लड़ने के लिए निकला है, तो अल्लाह ताला ने आपको वही भेजी कि दो में से एक चीज आपको मिलेगी, या तो काफिले को लूट लें या उस लश्कर से लड़ बैठें, दोनों नहीं मिलेंगे, किसी एक को अख्तियार कर लें और इसमें कामयाब हो जाएं। मुसलमानों में से अक्सर की राय थी कि काफिले को लूट लो और चल दो, बगैर जंग के बहुत सा माल मिल जाएगा, जिसकी शिकायत अल्लाह पाक ने यूं फरमाई है कि तुम ए मुसलमानों चाहते हो कि दोनों में से वो सूरत पसंद करें जो शौकत वाली ना हो, यानी काफिले से निमट लें, और अल्लाह ताला का तो इरादा ये था कि हक जाहिर होकर रहे और मक्के के काफिरों का किला कमा हो जाए। अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि हम मदीने में थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मुझे खबर मिली है कि अबू सुफियान काफिला लेकर आ रहे हैं, तुम लोग क्या कहते हो, क्या उस काफिले की राह रोकने के लिए हम निकल पड़े, मुमकिन है कि तुम लोगों को बहुत कुछ मालो दौलत मिल जाए। हमने अर्ज किया जरूर चलना चाहिए, चुनाचे हम सब निकले और एक या दो रोज चलते रहे। अब रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अच्छा, इन काफिरों से जंग करने के बारे में तुम्हारी क्या राय है। उन्हें इस बात की खबर हो गई है कि तुम काफिले के ख्याल से निकल चुके हो। मुसलमानों ने कहा कि अल्लाह की कसम, हमने दुश्मन के इतने बड़े लश्कर से लड़ने की ताकत नहीं, हम जो निकले हैं तो सिर्फ काफिले को लूटने के ख्याल से चल पड़े हैं। रसूलुल्लाह ने दोबारा यही सवाल किया, फिर हम लोगों ने यही जवाब दिया। अब मिकदाद इब्न अम्र रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, हम इस मौके पर ऐसा न कहेंगे जैसा कि मूसा अलैहि सलाम की उम्मत बनी इसराइल ने मूसा अलैहि सलाम से कहा था, जब मूसा अलैहि सलाम ने उनसे पूछा कि ऐ बनी इसराइल, कौन है जो मेरे साथ उस लश्कर से निबर आत्मा होने के लिए चले, तो बनी इसराइल ने कहा था कि ऐ मूसा, तुम और तुम्हारा रब दोनों जाओ और दुश्मन से लड़ो, हम यहीं बैठे तुम्हारी वापसी के मुंतजर रहते हैं। हम गिरोह अंसार ने तमन्ना की और कहा, अगर हम भी वही कहते जो मिकदाद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, तो ये बात काफिले का माल अज़ीम मिल जाने से भी हमें ज्यादा पसंद होती। चुनाचे ये आयत उतरी कि कमा अखरजक रब्बुका मिन बैतिका बिल हक,
ابو وقاص لیثی رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدر کی طرف سب کو لے کر نکلے اور مقام روحا میں پہنچ کر لوگوں کے سامنے خطبہ دیا اور کہا، تم لوگوں کی کیا رائے ہے؟ تو ابو بکر رضی اللہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، ہمیں علم ہو چکا ہے کہ یہ کفار یہاں یہاں تک پہنچ گئے ہیں۔ پھر رسول اللہ نے فرمایا، تم لوگوں کی کیا رائے ہے؟ اب اسی مرتبہ عمر رضی اللہ نے بھی ابو بکر رضی اللہ کی طرح جواب دیا۔ رسول اللہ نے پھر اور ایک بار یہ سوال کیا تو سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ کی مراد ہم سے ہے، اللہ تعالیٰ کی قسم، میں نے کبھی برک الغماد گیا ہوں، نہ مجھے اس کی راہ کا علم ہے، لیکن اگر آپ یمن کے برک الغماد تک بھی جائیں تو بھی ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، اور امت موسیٰ یعنی بنی اسرائیل کی طرح نہ کہیں گے کہ تم اے موسیٰ جاؤ، تمہارا رب جاؤ، لڑو، ہم یہیں پر بیٹھے تمہارا ساتھ دیں گے۔ ممکن ہے کہ آپ نکلنے کے وقت کسی اور گھر سے نکلے ہوں، پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے کوئی دوسری صورت پیدا کر دی ہو، تو رسول اللہ جو صورت چاہیں اختیار کریں، جو رسول اللہ کا ساتھ دینا چاہتا ہے دے، اور جو رسول اللہ سے ٹوٹنا چاہتا ہے ٹوٹ جائے، جو چاہے آپ کا مخالف بن جائے اور جو چاہے آپ سے صلح کر کے رہے، ہمارا مال جو کچھ ہے رسول اللہ سب لے سکتے ہیں۔ سعد رضی اللہ عنہ کے اسی قول کی بنا پر وہ آیت اتری۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر کے لیے مشورہ کیا اور پھر قریش کے لشکر سے جنگ کا حکم دیا تو مسلمانوں کو یہ جنگ ناپسند تھی، اسی لیے آیت اتری تھی کہ ان فریقا من المؤمنین لکارہون، یعنی بعض مؤمنین کی یہ مرضی نہیں ہے اور حق بات ظاہر ہو جانے کے بعد بھی یہ تم سے بحث کرتے ہیں، وہ ایسا سمجھ رہے ہیں کہ جنگ کریں گے تو گویا موت کی طرف کھینچے جا رہے ہیں۔ مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ فی الحق سے مراد فی القتال ہے۔ محمد بن اسحاق کہتے ہیں کہ لکارہون سے مشرکین کے ساتھ ہی جنگ کی ناپسندیدگی مراد ہے۔ سدی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ بعد ما تبین کا مطلب ہے کہ یہ ظاہر ہو جانے کے بعد کہ آپ حکم رب کے سوا کسی بات کا اقدام نبی نہیں کرتے، پھر بھی رسول کی رائے کے خلاف کرتے ہیں۔ ابن زید رحمہ اللہ، یجادلونک فی الحق بعدما تبین کأنما یساقون الی الموت وهم ینظرون کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس سے مراد مشرکین ہیں، یعنی مشرکین حق بات کے بارے میں مجادلہ کرتے ہیں گویا کہ وہ موت کی طرف کھینچے جا رہے ہیں جبکہ انہیں اسلام کی دعوت دی جا رہی ہو، اور یہ کہ ایسی مذموم صفت سے مؤمنین متصف نہیں ہو سکتے، اور یہ صفت اہل کفر ہی کی ہو سکتی ہے۔ ابن جریر رحمہ اللہ کا اس پر یہ اعتراض ہے کہ ابن زید رحمہ اللہ کا یہ قول کوئی وقعت نہیں رکھتا، کیونکہ الفاظ یجادلونک فی الحق سے پہلے سیاق عبارت اہل ایمان سے متعلق ہے، اور جو الفاظ اس کے بعد ہیں ظاہر ہے کہ وہ اسی کی خبر ہوگی۔ سچ تو یہ ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما ہی کا قول درست ہے کہ اس سے مراد مؤمنین ہی ہیں۔ ابن جریر رحمہ اللہ نے اسی قول ابن عباس رضی اللہ عنہما کی تائید کی ہے، یہی حق ہے اور سیاق کلام اسی کی تائید کرتا ہے۔ اللہ کے اس قول کے معنی تودون ان غیر ذات شوکتی تکون لکم، یہ ہے کہ تم یہ چاہتے تھے اے مسلمانوں کہ وہ چیز حاصل کریں جس میں نہ کوئی مدافعت ہے نہ قتال ہے، یعنی ابو سفیان کے قافلے کو لوٹنا، حالانکہ اللہ تعالیٰ تو یہ چاہتے تھے کہ تم کو ایسی جماعت سے بھیڑا دیں جو جاہ و شوکت والی ہو اور اس سے جنگ واقع ہو، تاکہ اللہ تعالیٰ تم کو ان پر کامیابی بخشے اور اللہ تعالیٰ کے دین کا غلبہ ہو، کلمہ اسلام بلند ہو، اللہ تعالیٰ کے سوا عاقبت امور سے کوئی واقف نہیں، حسن تدبیر کا مدبر اللہ تعالیٰ ہی ہے، اگرچہ لوگ اس کے خلاف ہی کیوں نہ چاہتے ہیں۔ جیسا کہ اللہ نے فرمایا کہ قتال تم پر فرض ہے خواہ وہ تمہیں ناگوار ہی ہو، بہت ممکن ہے کہ تمہیں ایک بات ناپسند ہو اور خیر اسی کے اندر ہو، اور ایک بات اچھی لگے اور شر اسی کے اندر ہو۔ حسب ذیل حدیث بھی سیاق حدیث بدر میں ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک شام سے ابو سفیان کے چلنے کی خبر پائی تو مسلمانوں کو بلایا اور کہا کہ قریش کے اس قافلے کے ساتھ معلومات بہت ہے، اس پر دھاوا بولو، کیا عجب کہ کفار کا مال غنیمت اللہ تعالیٰ تمہیں دے دیں۔ بعض کے پاس اسلحہ تھا اور بعض کے پاس نہیں، اور نہ انہیں گمان تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کریں گے، اور ابو سفیان جب حجاز سے قریب ہوئے تو انہوں نے اپنے جاسوس چھوڑ رکھے تھے اور ہر آنے جانے والے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خبریں پوچھتے رہتے تھے۔ چنانچہ ان کو خبر مل گئی کہ رسول اللہ تمہارے فاصلے کے در پہ ہیں، تو انہوں نے احتیاطی تدابیر اختیار کر لی اور بم بم ابن عمرو غفاری کو فوراً مکے بھیجا
कि कुरैश से मिलकर काफिले की हिफाजत का इंतजाम कराए, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमलावर हो रहे हैं। इधर रसूल अल्लाह भी अपने साथियों को लेकर निकले और वादी ज़फ़रान तक पहुंचे और वहां क़याम किया कि इतने में आपको खबर मिली कि कुरैश अपने काफिले की हिफाजत व मुदाफ़ियत की खातिर मक्के से रवाना हो गए हैं। तो रसूलुल्लाह ने मशवरा किया, अबू बकर रज़ी अल्लाह ने भी ठीक बात कह दी और उमर रज़ी अल्लाह ने भी यही कहा। फिर मिक़दाद रज़ी अल्लाह कहने लगे, अल्लाह के रसूल, हम आपके साथ हैं, अल्लाह ताला का जो मंशा है उसको पूरा कीजिए। अल्लाह ताला की कसम, हम मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत बनी इसराइल की तरह नहीं कहेंगे। अगर आप हमें हबश तक भी ले जाना चाहें तो जब तक आप वहां न पहुंचे हम आपका साथ न छोड़ेंगे। तो आपने मिक़दाद रज़ी अल्लाह उनको दुआएं खैर दी। फिर रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ऐ लोगो, मुझे मशवरा दो। रसूलुल्लाह की मुराद अंसार से थी, एक तो इस वजह से भी कि अंसार तादाद में ज्यादा थे, दूसरे इसलिए भी कि उकबा ने जब अंसार ने बयात की थी तो इस बात पर की थी कि जब आप उस क़ुर्ब मक्का से निकलकर मदीना पहुंच जाएंगे तो हर हाल में हम आपका साथ देंगे, यानी दुश्मन आप पर चढ़ाई करके आए तो हम उसके मुकाबले पर हो जाएंगे। उसमें चूंकि ये वादा न था कि जारहाना इकदाम पर भी साथ देंगे, इसलिए रसूलुल्लाह उनका भी इरादा और राय दरियाफ्त कर लेना चाहते थे ताकि उनसे भी वादा लेकर उनकी हमदर्दियां भी हासिल कर लें। साद रज़ी अल्लाह ने कहा कि शायद आप हमसे जवाब तलब फरमा रहे हैं। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि हाँ, मेरी मुराद तुम ही लोगों से है। तो साद रज़ी अल्लाह ने कहा, अल्लाह के रसूल, हमारा आप पर ईमान है, आपका हुक्म मानने की बयात आपके हाथ पर कर चुके हैं, हम आपका साथ कभी ना छोड़ेंगे। अल्लाह ताला की कसम, अगर समंदर के किनारे खड़े होकर भी आप इसमें घोड़ा डाल दें तो हम भी उसमें कूद पड़ेंगे, हमें से कोई भी जरा तामुल न करेगा। हम लड़ाइयों में बहादुर बताने वाले, मुसीबतों को झेलने वाले हैं, आप हमसे इंशाअल्लाह खुश रहेंगे। इस जवाब से रसूल अल्लाह बहुत खुश हुए, उसी वक्त कूच का हुक्म दे दिया और फरमाया कि रब ने दो में से एक का मुझसे वादा फरमाया है और क्या अजब वो एक ही जंग हो। मैं गोया मुशरिकीन का मक्तल यहीं से अपनी आंखों से देख रहा हूँ। إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ أَنِّي مُمِدُّكُمْ بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُرْدِفِينَ وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ اس وقت کو اے نبی کے صحابہ یاد کرو जबकि तुम अपने रब से फरियाद कर रहे थे, फिर अल्लाह ताला ने तुम्हारी सुन ली कि मैं तुमको 1000 फरिश्तों से मदद दूंगा जो सिलसिलेवार चले आएंगे। और अल्लाह ताला ने ये इमदाद महज इसलिए की कि बशारत हो और ताकि तुम्हारे दिलों को करार हो जाए, और नुसरत सिर्फ अल्लाह ताला ही की तरफ से है जो कि जबरदस्त हिकमत वाले हैं। सामईन विनायतों की तफसीर समाप्त कीजिए। मैदान बद्र में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ पर अल्लाह ताला की मदद का नुज़ूल। उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि बद्र के रोज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों का शुमार किया तो 300 से कुछ ऊपर थे और मुशरिकीन कोई 1000 की तादाद में थे। चुनाचे आप क़िबला रूह होकर अल्लाह ताला से दुआ मांगने लगे। आप सिर्फ एक चादर ओढ़े हुए थे और तहबंद बनी हुई थी और फरमा रहे थे कि ऐ मेरे रब, आपने मुझसे वादा फरमाया है, इस मौके पर पूरा कीजिए। अगर मुसलमानों की इस मुट्ठी भर जमात को आपने हलाक कर दिया तो जमीन पर आपके इबादत करने वाला कोई न रहेगा और तौहीद का नाम और निशान मिट जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से फरियाद कर रहे थे, दुआएं मांग रहे थे, हत्ता के चादर आपके शानों से गिर पड़ी। अबू बकर रज़ी अल्लाह ने आकर उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर डाल दिया और आपके पीछे खड़े हो गए और कहने लगे, ऐ अल्लाह के रसूल, अब अल्लाह ताला से इल्तिजाएं बस कर दीजिए, वो अपना वादा जरूर पूरा फरमाएंगे। चुनाचे अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई कि जब तुमने ऐ नबी के साथियों अल्लाह ताला से दुआ मांगी तो अल्लाह ने तुम्हारी दरख्वास्त कबूल कर ली। अब मैं 1000 सफ बसफ फरिश्तों से तुम्हारी मदद करता हूँ। चुनाचे जिस रोज जंग हुई तो अल्लाह ताला ने मुशरिकीन को शिकस्त पाश दे दी। मुशरिकों में से 70 कत्ल हुए और 70 कैद हुए। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर और उमर और अली रज़ी अल्लाह अन्हुम से मशवरा किया तो अबू बकर रज़ी अल्लाह ने कहा, अल्लाह के रसूल, ये कैदी आपके भाई बंदे और कबीले और खानदान वाले हैं, मैं तो ये राय रखता हूँ कि इनसे फिदिया लेकर छोड़ दिया जाए
ताकि फिदिये की रकम से हमें माली इस्तेहकाम हासिल हो, काफिरों पर गलबे की और कुव्वत पैदा हो, और क्या अजब के बाद में अल्लाह ताला इन्हें हिदायत बख्शे, फिर ये खुद हमारी कुव्वत में इजाफा करेंगे। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर रजी अल्लाह से मुखातिब होकर कहा कि उमर तुम क्या कहते हो? तो उमर रजी अल्लाह ने कहा मेरी तो वो राय नहीं जो अबू बकर रजी अल्लाह की है, आप मुझे हुक्म दीजिए कि मैं अपने काफिर रिश्तेदार कैदी को कत्ल कर दूं, और अली रजी अल्लाह को हुक्म दीजिए कि वो अपने मुशरिक भाई अकील की गर्दन उड़ा दें, और हमजा रजी अल्लाह अपने फलां भाई की गर्दन मारे जो मुशरिक है कैदियों में है, ताकि हम अल्लाह ताला के हुजूर ये साबित कर सकें कि मुशरिकीन के लिए हमारे दिलों में कोई रियायत नहीं। ये मुशरिकीन कैदी तो काफिरों के सरदार और कायद हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर रजी अल्लाह की राय को तरजीह दी और उन कैदियों से फिदिया लेकर छोड़ दिया। उमर रजी अल्लाह कहते हैं कि दूसरा दिन निकला तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर गया, देखता हूँ कि रसूलुल्लाह और अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु दोनों रो रहे हैं। मैंने अर्ज किया ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप और अबू बकर क्यों रो रहे हैं? ताकि रोना आए तो मैं भी रोऊं, और ना आए तो रोने की किसी सूरत ही बना लूं ताकि आपका शरीक हो जाऊं। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ये फिदिया लेकर छोड़ देने की वजह से रोना है, मैं इस खता की वजह से उस अजाब को देख रहा हूँ जो इतना करीब है जितना ये मेरे सामने का दरख्त। चुनाचे अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई मा कान लिलनबी अन यकून लहु असरा हत्ता युस्खन फिल अर्ध फकुलू मिम्मा गनिमतुम हलालन तय्यिबा। चुनाचे गनीमत हलाल कर दी गई। फिर जब आइंदा साल यौम उहद आया तो यौम बद्र की गलती का अल्लाह ताला ने यूं बदला लिया कि फिदिये के 70 छूटे हुए काफिरों के बदले उहद में मुसलमानों के 70 सहाबी शहीद हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने के चार दांत टूट पड़े, खोर सरे मुबारक में धस गया, खून चेहरे मुकद्दस पर बहने लगा। चुनाची ये आयत उतरी कि मुसीबत पहुंची तो तुम कहने लगे कि ये कहां से आ गई? कह दीजिए कि ये तुम्हारे अपने हाथों नाजिल हुई है, यानी फिदिया लेकर बद्र वाले दिन मुशरिकीन कैदियों को छोड़ देने के सबब। ये रिवायत सही मुस्लिम, नीज मुस्नद अहमद, सही इब्न हिब्बान वगैरह में है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से मर्दी है, कहते हैं कि ये आयत करीमा इज तस्तगीसून रब्बकुम से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुआ करना है, क्योंकि बद्र के रोज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से बहुत इसरार के साथ दुआ मांग रहे थे कि उमर रज़ी अल्लाह आकर कहने लगे ऐ अल्लाह के रसूल, अब दुआ को मुख्तसर कर दीजिए, अल्लाह पाक जरूर अपना वादा पूरा फरमाएंगे जो आज से किया गया है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि यौम बद्र में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि ऐ अल्लाह, मैं अहद के पूरा करने की तरफ आपको तवज्जो दिलाता हूँ, अगर ये कुफार और मुशरिकीन के हाथों हलाक कर दिए गए तो आपकी इबादत करने वाला ऐ अल्लाह कोई बाकी न रहेगा। तो अबू बकर रज़ी अल्लाह ने रसूलुल्लाह का हाथ थाम लिया और कहा ऐ अल्लाह के रसूल बस बस। तो आप उठे और फरमा रहे थे कि करीब तर अरसे में काफिरों को शिकस्त होने वाली है और वो पीठ फेर कर भागने वाले हैं। بألف من الملائكة مردفين यानी फरिश्तों की सफे एक के पीछे एक लगी हुई थी, और मुर्दिफीन से मुराद मदद भी हो सकती है, यानी फरिश्ते मदद पर थे। अली रज़ी अल्लाह से मर्जी है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम 1000 फरिश्ते लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीधी तरफ थे जिधर के अबू बकर रज़ी अल्लाह थे, और मीकाईल अलैहिस्सलाम 1000 फरिश्ते लेकर बाएं तरफ थे जिधर मैं था। इससे ये साबित होता है कि 1000 की मदद पर दूसरे 1000 भी थे, इसीलिए बाद में मुर्दिफीन बफतह दाल क़िरात की है वल्लाहु आलम। और ये भी रिवायत है कि 500 मलाइका जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ थे और 500 मीकाईल अलैहिस्सलाम के साथ। चुनाचे सही मुस्लिम ने इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से मरवी है, कहते हैं कि एक मुसलमान एक मुशरिक के पीछे लगा हुआ था कि ऊपर से एक कोड़ा मुशरिक के सर पर पड़ने की आवाज सुनी और एक सवार की भी आहट पाई गई। अब क्या देखते हैं कि काफिर गिरकर जमीन पर ढेर हो गया है, कोड़े की जर्ब से सर फट गया है, हालांकि किसी इंसान ने उसे मारा न था। अब पीछे वाले अंसारी ने यह खबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुंचाई तो रसूलुल्लाह ने फरमाया तुमने सच कहा, ये आसमानी मदद थी। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफा फरमाया, चुनाचे 70 तो कत्ल हुए थे और 70 कैदी हुए। सही बुखारी में राफ़िअ रज़ी अल्लाह अन्हु से मर्जी है, जो अहले बदर में से थे, कहते हैं
कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप अहले बदर को कैसा समझते हैं, यानी आपके उन सहाबा को जो बदर की जंग में शामिल हुए। रसूलुल्लाह ने फरमाया, मुसलमानों में सबसे अफजल। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम कहने लगे कि बदर में मदद करने वाले मलाइका भी दूसरे मलाइका में ऐसे ही अफजल समझे जाते हैं। सही बुखारी और मुस्लिम में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा, जबकि उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कत्ल हासिब इब्न अबी बलता रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में मशवरा दिया था, क्योंकि हासिब इब्न अबी बलता रज़ी अल्लाह अन्हु से बज़ाहिर मुनाफिकों वाली गलती सरगर्द हो गई थी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हासिब रज़ी अल्लाह अन्हु के हक में फरमाया कि ऐ उमर, वो बदर में शरीक हुए थे और तुम्हें क्या खबर, अल्लाह पाक ने अहले बदर को बख्श दिया, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया था कि ऐ अहले बदर, अब तुम जो चाहो करो, मैंने तुम्हें बख्श दिया है। फिर अल्लाह ने फरमाया, वमा जअलहु अल्लाह इल्ला बुशरा, यानी फरिश्तों का ये भेजना तुम्हें ऐ नबी के साथियों सिर्फ खुश करने के लिए था, और ये कि तुम्हारे दिल को इत्मीनान की सूरत हो, वरना अल्लाह ताला तो तुम्हारी मदद करने पर हर तरह कादिर है। अल्लाह को मदद के लिए फरिश्तों की मुख्ताजी थोड़ी है, ये मदद तो दरहकीकत अल्लाह ताला की मदद थी, फरिश्ते तो मदद की जाहिरी सूरत थी। जैसा कि अल्लाह ने फरमाया कि जब कभी तुम काफिरों को पाओ तो उनकी गर्दन उड़ा दो, गालिब आ जाओ तो उन्हें जंजीरों में जकड़ लो, फिर या तो माफ कर दो या फिदिया लेकर छोड़ दो, हत्ता कि जंग का सद्देबाद हो जाए। ये आयत इसलिए लाई गई कि अगर अल्लाह ताला चाहें तो खुद उनकी मदद कर सकते हैं, लेकिन दरअसल वो बाज को बाज के जरिए आजमाते हैं, और जो लोग अल्लाह ताला की राह में शहीद हो गए हैं, अल्लाह ताला उनके आमाल को कभी तल्फ नहीं करेंगे, उन्हें हिदायत करेंगे और उन्हें जन्नत में दाखिल करेंगे। और इरशाद बारी ताला है कि वतिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास वलियअलम अल्लाहु अल्लज़ीना आमनु वयत्तखिज़ मिनकुम शुहदा वल्लाहु ला युहिब्बुल ज़ालिमीन वलियुमहिसल्लाहु अल्लज़ीना आमनु वयमहक़ल काफिरीन। सूरह आले इमरान आयत नंबर 140, जिसका माना है, हम जमाने को लोगों में घुमाते रहते हैं और जमाने को बदल बदल कर लाते हैं, ताकि अल्लाह ताला उन्हें जांच लें और शहीदों को अलग करें, जालिमों से अल्लाह ताला खुश नहीं रह सकते, इसमें ईमानदारों का इम्तियाज हो जाता है और काफिरों को अल्लाह ताला मिटा देते हैं। जिहाद का हुक्म भी अल्लाह ताला ने इसीलिए दिया है ताकि अल्लाह ताला मुशरिकों को मुवहिदों के हाथों सजा देते हैं, इससे पहले वो आम आसमानी अजाबों से हलाक कर दिए जाते थे, जैसे कौम नूह पर तूफान आया, कौम आद ऊला आंधी में तबाह हुए, अहले समूद चीख से गारत कर दिए गए, कौम लूत का तबका उलट गया और पत्थरों की बारिश उन पर हुई, शुआइब अलैहिस्सलाम की कौम के सर पर पहाड़ मुअल्लक कर दिया गया, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा और उनके दुश्मन फिरौन को हलाक कर दिया गया और उसकी कौम को दरिया में गर्क कर दिया गया। मूसा अलैहिस्सलाम तो तौरात देकर कुफ्फार को कत्ल कर देना फर्ज करार दिया गया, और यही हुक्म दूसरी शरीयतों के अंदर भी कायम रहा, जैसा कि फरमाया कि हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी और उनसे पहले की उम्मतें भी नाफरमानी के सबब हलाक कर दी गई थीं, उसमें लोगों के लिए बसीरत है। मुमिनीन का काफिरों को भी बजाय कैद के कत्ल कर देना उन काफिरों की जबरदस्त इहानत की चीज थी, और इससे मुमिनीन के दिल भी ठंडे होते, जैसा कि इस उम्मत के मुमिनीन को हुक्म दिया गया था कि उन काफिरों को कत्ल ही कर दो, अल्लाह पाक तुम्हारे हाथों उन्हें रुसवा करना और अजाब देना चाहते हैं, और इसलिए भी कि तुम्हारा दिल ठंडा हो, क्योंकि ये गर्दन जदनी सरदारान कुरैश मुसलमानों को बड़ी हकारत की नजर से देखते थे और उन्हें मुमकिन हद तक तकलीफें भी पहुंचाते थे। अगर ये कत्ल होकर सरे बाजार रुसवा होते तो मुसलमानों के दिलों को इस इंतकाम से कितनी ठंडक पहुंचती। चुनाचे अबू जहल जब ऐन जंग में मारा गया तो उसकी लाश की बड़ी बेइज्जती हुई कि अगर बिस्तर पर अपनी मौत मरता तो उसकी कभी रुसवाई न होती, या जैसा कि अबू लहब मरा तो ऐसा सड़ गया था कि उसके करीब तरीन अकरीबा भी उसकी लाश के करीब न आते थे, नहलाने के बजाय दूर से लाश पर पानी फेंक दिया गया और दफन के तौर पर उसको एक गड्ढे में गिरा दिया गया। इसीलिए फरमाया कि इज्जत काफिरों के लिए नहीं बल्कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले ईमान के लिए है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। और अल्लाह ने फरमाया कि हम अपने रसूलों और मुमिनीन की मदद दुनिया में भी करते हैं और आखिरत में भी। तुमको ये हुक्म देना कि कुफार को कत्ल करो, इसमें भी अल्लाह की खास हिकमत है, वरना क्या वो खुद अपनी कुदरत से उन्हें हलाक नहीं कर सकते? बेशक कर सकते हैं।
إِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بِهِ وَيُذْهِبَ عَنكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. اس وقت کو یاد کرو جبکہ اللہ تعالیٰ تم پر اونگ تاری کر رہے تھے اپنی طرف سے چین لینے کے لیے اور تم پر آسمان سے پانی برسا رہے تھے تاکہ اس پانی کے ذریعے سے تم کو پاک کر دیں اور تم سے شیطانی وسوسے کو دفع کر دیں اور تمہارے دلوں کو مضبوط کر دیں اور تمہارے پاؤں جما دیں. اس وقت کو یاد کرو جبکہ آپ کے رب اے نبی فرشتوں کو حکم دیتے تھے کہ میں تمہارا ساتھی ہوں تو تم ایمان والوں کی ہمت بڑھاؤ, میں ابھی کفار کے قلوب میں رعب ڈالے دیتا ہوں تو تم گردنوں پر مارو اور ان کے پور پور کو مارو. یہ اس بات کی سزا ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول کی مخالفت کی, اور جو اللہ تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول کی مخالفت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ سخت سزا دیتے ہیں. تو یہ سزا چکھو اور جان رکھو کہ کافروں کے لیے جہنم کا عذاب مقرر ہی ہے. سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. میدان بدر میں رحمت الہی کا نزول. اللہ پاک ان احسانات کو یاد دلاتے ہیں کہ وقت جنگ اے نبی کے ساتھیو تم پر غنودگی کاری کر کے ہم نے تم پر احسان کیا ہے کہ اپنی قلت اور دشمن کی کثرت کا جو تمہیں احساس تھا اور اس احساس کے تحت تم پر ایک خوف سا جو تاری تھا اس سے تمہیں مأمون کر دیا, اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے یوم احد میں بھی کیا تھا جیسا کہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 154 میں فرمایا ثم انزل علیکم من بعد الغم امنة نعاسا, یعنی رنج و غم کے بعد اللہ تعالیٰ نے تمہیں امن دیا جو غنودگی کی صورت میں تمہیں ڈھانکے ہوئے تھا. صحیح بخاری اور ترمذی میں ہے. ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جنگ احد کے روز مجھے بھی غنود کیا گئی تھی کہ تلوار میرے ہاتھ سے گری جاتی تھی اور میں اٹھاتا جاتا تھا, اور میں لوگوں کو بھی دیکھ رہا تھا کہ ڈھال سر پر لگائے ہوئے نیند میں لوگ جھول رہے تھے. چنانچہ مسند احمد میں ہے کہ علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ بدر کے روز مقداد رضی اللہ عنہ کے سوا کسی کے پاس سواری نہیں تھی, ہم سب نیند کے سے عالم میں تھے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے صبح تک نمازیں پڑھتے رہے اور اللہ تعالیٰ کے آگے روتے رہے. اور امام طبری کی تفسیر میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہتے ہیں کہ بروز جنگ یہ اونگ اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا ایک امن کی شکل میں تھی, اور نماز بھی یہی اونگ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے. قتادہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اونگ سر میں ہوتی ہے اور نیند دل میں ہوتی ہے. میں یعنی ابن کثیر کہتا ہوں کہ غنودگی یوم احد میں گھیرے ہوئے تھے, اور یہ خبر تو بہت عام اور مشہور ہے. اور یہاں آیت شریفہ سیاق قصہ بدر میں ہے, اور یہ اس بات پر دلیل ہے کہ بدر میں بھی غنود کی تاری تھی اور یہ شدت جنگ میں مؤمنین پر تاری ہو جایا کرتی تھی تاکہ ان کے قلوب اللہ تعالیٰ کی مدد سے مطمئن اور مأمون رہیں, اور یہ مؤمنین پر اللہ تعالیٰ کا فضل اور رحمت ہے جیسا کہ فرمایا کہ سختی کے ساتھ ساتھ آسانی بھی ہے. میدان بدر میں فرشتوں کا نزول. صحیح بخاری میں ہے کہ بروز بدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے بنائے ہوئے کاشانے میں صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھے اور دونوں مل کر اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے تھے. ایسے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اونگ سی آ گئی, پھر آپ تبسم کرتے ہوئے خود ہی میں آ گئے اور فرمانے لگے کہ دشمنوں کو ہزیمت ہو گئی اور وہ پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے. پھر آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ینزل علیکم من السماء ماء, یعنی اللہ تعالیٰ نے آسمان سے تم پر پانی برسایا. ایک تو نیند کی سی کیفیت کو تمہارے لیے امن کی وجہ قرار دی, دوسرا احسان تم پر اللہ تعالیٰ کا یہ ہے کہ پانی برس پڑا جو مسلمانوں کے لیے مفید اور کافروں کے لیے مضر ثابت ہوا.
अब्दुल्लाह बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि अल्लाह ताला ने पानी बरसाया, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ की जमीन पानी से दबकर सख्त हो गई और चलने में आसानी हो गई, लेकिन गुफार की तरफ की जमीन नशेब में थी, वहाँ दलदल हो गई, उन्हें चलना फिरना भी दुश्वार था। अल्लाह ताला ने गुलूगी का एहसान करने से पहले पानी बरसा कर एहसान किया, गर्द गुबार दब गया, जमीन सख्त हो गई, मुसलमान खुश हो गए, साबित कदमी बढ़ गई, अब ऊंग आने लगी, मुसलमान ताजा दम हो गए। सुबह लड़ाई होने वाली है, रात को हल्की सी बारिश हो गई, हमने दरख्त के नीचे होकर बारिश से पनाह ली। रसूलुल्लाह जागते रहे और लोगों से जंग के मुतालिक बातें करते रहे। अल्लाह का फरमान भी उतहिरकुम बिही यानी हदस असगर और हदस अकबर मतलब पाखाना पेशाब मनी वगैरह के निकलने से जो वजू टूट जाता है और जुतहात बाकी नहीं रहती उससे पाक करने के लिए पानी बरसाया और ताकि शैतान के बहकावे से भी तुमको छुड़ा दें, और ये दिल की पाकी थी। जैसा कि अहले जन्नत के हक में फरमाया है कि उन्हें पहनने के लिए रेशमी लिबास मिलेगा और सोने चांदी का जेवर होगा और ये जाहिरी जीनत है, और अल्लाह ताला उन्हें शराब तहूर पिलाएंगे और हसद और बगुस के कीने से उन्हें पाक रखेंगे और ये बाकिन की जीनत है। पानी बरसाने से ये भी गर्ज थी कि तुम्हारे दिलों को इत्मीनान देकर साबिर और साबित कदम बनाया जाए। ये सब्र और इकदाम बातनी शुजात है और ये साबित कदमी शुजात जाहिरी है। फिर अल्लाह का फरमान इज़ यूही रब्बुका इलल मलाइकति अन्नी मअकुम फसब्बितु अल्लज़ीन आमनु, अल्लाह ताला ने मलाइका की तरफ वही भेजी कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम मुमिनीन को साबित कदम रखो, ये नेमतें खुफिया है। इसको अल्लाह ताला मुसलमानों पर जाहिर फरमा रहे हैं ताकि अल्लाह की शुक्रगुजारी करें। वो अल्लाह तबारक व तआला है। अल्लाह ताला ने मलाइका को ताकीद फरमाई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और दीन नबी और जमात मोमिनीन यानी आपके सहाबा की मदद करें ताकि उनके दिल टूट न जाए, वो हिम्मत न हार दें, तुम भी उनके साथ काफिरों से क़िताल करो। कहा गया है कि फरिश्ता किसी मुसलमान के पास आता और कहता कि मुशरिकों में अजीब बदबू फैली हुई है, वो तो कह रहे हैं कि अगर मुसलमानों ने हमला कर दिया तो हमारे कदम नहीं टिक सकते, हम तो भाग खड़े होंगे। अब हर एक दूसरे से कहता, दूसरा तीसरे से, इस तरह सहाबा रजी अल्लाह अन्हु के दिल बढ़ जाते और समझ लेते कि मुशरिकों में ताकत और कुव्वत नहीं है। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं काफिरों के दिलों में रौब डाल दूंगा, यानी ए मलाइका तुम मोमिनों को साबित कदम रखो और उनके दिलों को कवी बनाओ, तुम उन काफिरों की गर्दनों पर मारो और उनकी एक एक पोरी को जख्मी करो, उनके हाथ पांव कत कर दो। मुफस्सिरीन ने फौक अल अनाफ के माने में इख्तिलाफ किया है, बाद ने सर पर माने के माने लिए हैं और बाद ने गर्दन पर। चुनाचे इस माने की शहादत सूरह मोहम्मद की आयत नंबर 4 में मिलती है। अल्लाह ने फरमाया, फइज़ा लकीतुमुल्लज़ीन कफरू फ़ज़र्बर रिक़ाबी हत्ता इज़ा अस्खन्तुमूहुम फ़शुद्दुल वसाक, यानी काफिरों से जंग हो तो गर्दनों पर मारो और उन्हें जंजीरों में जकड़ लो। कासिम रहीमहुल्लाह से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह ताला के अज़ाब में मुब्तला करने के लिए नहीं मबऊस हुआ हूँ, यानी अल्लाह ताला की तरफ का अज़ाब जैसा कि पहली उम्मतों पर नाज़िल होता रहा, बल्कि खुद लड़कर गर्दनें मारकर और कैद करके उन्हें इबरतनाक नतीजे पर पहुँचाऊंगा। इब्ने जरीर रहीमहुल्लाह कहते हैं कि गर्दनें मारना और खोपड़ी फोड़ना मुराद है। मगाज़ी उमवी ने लिखा है कि जंगे बदर के रोज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्तूलीन पर से गुजरे और आप फरमा रहे थे, यफलकु हामन, यानी सर टूटे पड़े हैं। तो अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु साथ ही बोल उठे और जोड़ मिलाकर उसका एक शेर ही बना दिया, यानी यफलकु हामन मिन रिजालिन अइज्जतिन अलैना व हुम कानू अअक्व व अज़लमा, यानी सर टूटे पड़े हैं इन लोगों के जो हम पर गुरूर करते थे क्योंकि वो लोग बड़े जालिम और नाफरमान थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया एक बैत के दो इब्तदाई लफ्ज कह दिए और मुंतजर थे कि अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु इसको एक शेर बनाकर पूरा कर दें, क्योंकि रसूलुल्लाह के लिए बहैसियत शायर के साबित होना मुनासिब नहीं था। जैसा कि खुद अल्लाह पाक ने सूरह यासीन की आयत नंबर 69 में फरमाया, वमा अल्लमनाहु शिअर वमा यनबगी लह, यानी हमने इनको यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर नहीं बनाया और न इन्हें शायर होना सजावार था। यौम बद्र में लोग उन मक्तूलीन कुफार मुशरिकीन को पहचान जाते थे जो मलाइका के हाथों मरे हैं, क्योंकि ऐसे मक्तूलीन का जख्म गर्दन पर या जोड़ बंदों पर होता था और ये ऐसे निशानात होते थे गोया आग से जले हुए हैं। वद्रिबू मिनहुम कुल्ला बनान,
یعنی اے مؤمنوں دشمنوں کو مارو ان کے جوڑ بندوں پر تاکہ ہاتھ پاؤں ٹوٹ جائیں۔ بنا جمع ہے بنانا کی، ہر جوڑ اور ہر حصے کو بنان کہتے ہیں۔ اوزاعی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ مطلب ہے کہ اے فرشتوں ان کافروں کے چہروں اور آنکھوں پر مارو اور ایسے زخم ڈالو گویا آنکھ کی چنگاریوں سے جلا دیے گئے ہیں، اور کسی کافر کو قید کر لینے کے بعد مارنا جائز نہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما بدر کا قصہ بیان کرتے ہیں کہ ابو جہل نے کہہ رکھا تھا کہ قتل کرنے کے بجائے مسلمانوں کو زندہ پکڑو تاکہ تم انہیں مزہ چکا سکو، ہمارے دین کو برا کہنے، ہم پر طعن کرنے اور لات و عزی سے روگردانی کا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ملائکہ سے کہہ دیا تھا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تم مؤمنین کو ثابت قدم رکھو، میں کافروں کے دلوں میں مسلمانوں کا رعب ڈال دوں گا، تم ان کی گردنوں اور جوڑ بندوں پر مارو۔ مقتولین بدر میں ابو جہل کا 69واں نمبر تھا، پھر عقبہ ابن ابی معیذ قید کر کے قتل کر دیا گیا اور 70 کی تعداد پوری ہو گئی۔ پھر اللہ نے فرمایا ذلک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ، اس طرح بدر کے میدان میں کفار و مشرکین کے مسلمانوں کے ہاتھوں کٹ مرنے کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی تھی اور شرع و ایمان کو چھوڑنے کا پہلو اختیار کیا۔ لفظ شق، شق عصا سے ماخوذ ہے، یعنی اس نے لکڑی کے دو ٹکڑے کر دیے۔ ارشاد ہے کہ جس نے اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے علیحدگی یعنی مخالفت اختیار کی، کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخالفت کرنے والے پر غالب ہیں؟ کسی بات میں اللہ کو بھول چک نہیں ہوا کرتی، اللہ کے غضب کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ذلکم فذوقوه وان للکافرین عذاب النار، یہ کافروں سے خطاب ہو رہا ہے کہ دنیا میں عذاب و نکال کا مزہ چکھو اور آخرت میں بھی عذاب دوزخ کا۔ يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير۔ اے ایمان والو، جب تم کافروں سے دو بدو مقابل ہو جاؤ تو ان سے پشت مت پھیرنا، اور جو شخص ان سے اس موقع پر پشت پھیرے گا مگر ہاں جو لڑائی کے لیے پینترا بدلتا ہو یا جو اپنی جماعت کی طرف پناہ لینے آتا ہو وہ مستثنی ہے، باقی اور جو ایسا کرے گا وہ اللہ تعالیٰ کے غضب میں آ جائے گا اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ جنگ سے بھاگنا سخت کبیرہ گناہ ہے۔ جنگ کے عالم میں پیٹ پھیرنے والوں کو دھمکی دی جا رہی ہے کہ اے ایمان والو، جب لڑائی میں تم دونوں گت گئے ہو یعنی تم اور کفار، تو اپنے ساتھیوں کو چھوڑ کر بھاگ نہ جانا، ہاں کوئی چال بازی کے طور پر بھاگے کہ گویا خوف زدہ ہو گیا ہے تاکہ اس کا تعاقب کیا جائے، پھر اکیلا پا کر پلٹ کر حملہ کر کے قتل کر دے، تو ایسی مصلحت کے تحت بھاگنے میں کوئی حرج نہیں۔ یا اس غرض سے بھاگے کہ مسلمانوں کے دوسرے دستے سے جا ملے تاکہ جا کر ان کی مدد کریں، یا وہ اس کی مدد کریں، تو یہ بھی جائز ہے کیونکہ وہ اپنے ایمان کی پناہ میں جانا چاہتا ہے۔ اہل علم نے عکاروں کے معنی عراف کو بتائے ہیں، یعنی دور اندیش اور نقطہ رس۔ ابو عبید سرزمین ایران کے ایک پل پر قتل کر دیے گئے تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ ہوشیاری برت کر انہیں بھاگ آنے کا موقع تھا، میں ان کا امیر اور بندھن تھا، میرے پاس کیوں نہ آ گئے؟ اے لوگو، اس آیت سے تم غلط فہمی میں نہ پڑنا، یہ آیت یوم بدر کے لیے تھی اور اس وقت میں ہر مسلمان کی جماعت ہوں۔ ناصر رحمہ اللہ نے ابن عمر رضی اللہ عنہما سے کہا کہ ہم لوگ دشمن سے قتال کے وقت ثابت قدم نہیں رہ سکتے اور ہم نہیں جانتے کہ ہمارا مرکز کیا ہے، امام یا جنگی مرکز؟ تو کہا مرکز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ میں نے کہا کہ اللہ پاک فرماتے ہیں اذا لقیتم الذین کفروا زحفا، تو کہا یہ آیت یوم بدر کے بارے میں اتری ہے، نہ اس سے پہلے کے لیے نہ بعد کے لیے۔ متحیزن کے معنی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پناہ لینے والا۔ اسی طرح آج بھی کوئی شخص جنگ کے میدان سے ہٹ کر اپنے امیر یا اصحاب امیر کی طرف پناہ لے سکتا ہے، لیکن یہ فرار اگر اس سبب کے سوا کوئی اور اسباب کی بنا پر ہو تو یہ حرام ہے اور گناہ کبیرہ ہے۔
چنانچہ صحیح بخاری مسلم ابو داؤد وغیرہ میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ساتھ ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو، اللہ کے ساتھ شریک بنانے سے، جادو کرنے سے، کسی کو ناحق قتل کر دینے سے، سود کھانے سے، مال یتیم کھا جانے سے، جہاد میں پیٹ پھیر کر بھاگ جانے سے، اور پاک دامن اور بے گناہ عورتوں پر زنا کا الزام لگانے سے۔ یہ بات اور کئی طرح بھی ثابت ہے کہ یہ آیت بدر سے متعلق نازل ہوئی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ بھاگے گا تو اللہ تعالیٰ کا غضب لے کر بھاگے گا، اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے جو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ بشیر بن معبد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں بیعت کرنے کے لیے رسول اللہ کے پاس آیا تو بیعت کے لیے آپ نے یہ شرط کی کہ لا الہ الا اللہ کی گواہی دو، میری رسالت کو مانو، نماز پابندی سے پڑھو، زکات دیتے رہو، حج کرو، رمضان کے روزے رکھو، اور یہ بھی کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرو گے۔ میں نے کہا، اللہ کے رسول، اس میں سے دو باتیں میرے لیے دشوار ہیں، ایک تو جہاد کے اگر بحالت جنگ کوئی پیٹ پھیر کر بھاگ جائے گا تو اللہ تعالیٰ کا غضب اس پر نازل ہو جائے گا، اور مجھے خوف ہے کہ موت سے گھبرا کر کہیں مجھ سے یہ گناہ سرزد نہ ہو جائے۔ دوسرے صدقہ، تو اللہ تعالیٰ کی قسم مجھے غنیمت اور اس کے سوا کچھ نہیں ملتا ہے، اور 10 اونٹنیاں ہیں جن کا دودھ دھو لیا، پیا پلایا، اس پر سواری کر لی، تو رسول اللہ نے میرا ہاتھ تھام لیا، اس کو ہلایا اور کہا، جہاد بھی نہ کرو گے، صدقہ بھی نہ کرو گے، پھر جنت کا استحقاق کیسے حاصل کرو گے؟ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، مجھے منظور ہے، میں ہر شرط پر بیعت کروں گا۔ یہ روایت مسند احمد نیز معجم الکبیر للطبرانی میں ہے۔ سنن ابی داؤد، سنن ترمذی اور طبرانی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم زید رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جو شخص یوں کہتا ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، کہ میں معافی مانگتا ہوں اللہ سے، وہ ذات کہ اللہ کے علاوہ اور کوئی معبود برحق نہیں ہے، وہ اللہ زندہ ہے اور نگرانی کرنے والے ہیں، اور میں اللہ ہی کی طرف توبہ اور رجوع کرتا ہوں تو اس کو بخش دیا جاتا ہے اگرچہ وہ جہاد سے بھی بھاگا ہو۔ بعض نے حکم لگایا ہے کہ فرار از جنگ صحابہ پر حرام تھا، اس لیے کہ جہاد اس وقت انہی پر فرض تھا۔ بعض نے کہا ہے کہ صرف انصار پر فرض تھا، اس لیے کہ بیعت انہوں نے کی تھی، اور کہا تھا کہ سختی اور راحت ہر حالت میں ہم فرمابردار رہیں گے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ آیت سے پہلے بدر سے مخصوص ہے۔ دلیل یہ پیش کی ہے کہ اس وقت تک مسلمانوں کی کوئی باقاعدہ مستقل اور صاحب شوکت جماعت تھی ہی نہیں، جو کچھ تھے یہی مٹھی بھر لوگ تھے، اس لیے ایسے حکم کی سخت ضرورت تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث اسی حالت پر روشنی ڈالتی ہے کہ اے اللہ، اگر آپ اس مٹھی بھر جماعت کو بھی ہلاک کر دیں گے تو دنیا میں آپ کی عبادت کرنے والا کوئی باقی نہ رہے گا۔ حسن بصری رحمہ اللہ سے روایت ہے کہ یوم بدر میں یہ بات ضروری تھی، لیکن آج اگر کوئی اپنی ایمان کی طرف یا اپنے قلعے کی طرف پناہ لے تو کوئی حرج نہیں۔ چنانچہ یوم بدر میں بھاگنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے دوزخ قرار دے دی، لیکن استثنا بھی کر دیا کہ دشمن کو دھوکہ دینے کے لیے حکمت عملی کی خاطر یا اپنی جماعت میں آ کر محفوظ ہو جانے کے لیے ایسا کیا تو خیر حرج نہیں۔ پھر اس آیت کے بعد جنگ احد ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان، پھر 7 سال بعد جنگ حنین ہوئی تو فرمایا، ثم ولیتم مدبرین، اور ثم یتوب اللہ من بعد ذلك علی من یشاء، اور پھر یہاں فرمایا، ومن یولیہم یومئذ دبرہ۔ یہ آیت اہل بدر کے بارے میں نازل ہوئی ہے، یہ روایت سنن ابی داؤد میں ہے۔ اس ساری تشریح سے ثابت ہوتا ہے کہ غیر اہل بدر بھی بوقت جنگ اگر فرار کریں تو بھی یہ حرام ہونا چاہیے، اگرچہ یہ آیت بوقت جنگ بدر نازل ہوئی تھی، لیکن جب اس کو 7 ہلاک کرنے والی چیزوں میں شمار کیا گیا تو حرام ہونا ہی چاہیے۔ واللہ اعلم۔ فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين۔ سو تم نے ان کو اے نبی کے ساتھیوں قتل نہیں کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کفار مشرکین کو قتل کیا ہے،
और आपने ए नबी खाक की मुट्ठी नहीं फेंकी लेकिन अल्लाह ताला ने वो फेंकी और ताकि मुसलमानों को अपनी तरफ से उनकी मेहनत का खूब इवज दें। बिला शुबा अल्लाह ताला खूब सुनने वाले खूब जानने वाले हैं। एक बात तो ये हुई और दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला को काफिरों की तदबीर को कमजोर करना था। सामईन विनायतों की तफसीर समाप्त कीजिए। बदर में कामयाबी अल्लाह की नुसरत से थी। इस बात पर रोशनी डाली जा रही है कि बंदों के अफ़ाल यानी उनके काम के खालिक खुद अल्लाह पाक हैं और जो नेक काम बंदों से जाहिर होते हैं उसको अल्लाह ताला ही ने नेक बनाया है, क्योंकि तौफीक अल्लाह ही ने दी थी और काम करने की हिम्मत और कुदरत अल्लाह ही ने बख्शी थी। इसीलिए इरशाद होता है कि इन काफिरों को ए नबी और ए नबी के साथियों, तुमने कत्ल नहीं किया है बल्कि अल्लाह ताला ने कत्ल किया है। तुम्हारी ताकत में ये कहा था कि इतने कम होने के बावजूद दुश्मन की इतनी कसीर तादाद फौज को शिकस्त देते, ये कामयाबी अल्लाह ताला ही ने तुम्हें दी। जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 123 में फरमाया, वलकद नसरकुमुल्लाहु बिबद्र वअंतुम अज़िल्ला, यानी जंगे बद्र में अल्लाह ताला ने तुम्हें कामयाब बनाया हालांकि तुम बहुत कमजोर थे। और सूरह तौबा की आयत नंबर 25 में फरमाया, لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين, يعني الله تعالى نے اکثر مواقع پر تمہاری مدد فرمائی, حنین کی جنگ میں تمہاری کثرت نے تم کو مغرور بنا دیا تھا لیکن اس کثرت نے تمہیں کوئی فائدہ نہ دیا, जमीन इतनी कुशादा होने के बावजूद तुम पर तंग हो गई और तुम पीठ फेर कर भाग गए। अल्लाह ताला जानते हैं कि कामयाबी कसरत आदत पर नहीं और न तदाद और हथियारों पर है, कामयाबी तो अल्लाह ताला की तरफ की बात है। जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 249 में फरमाया, कम मिन फिअतिन क़लीलतिन ग़लबत फिअतन कसीरा, यानी बहुत दफा ऐसा होता है कि छोटी सी अहले ईमान की जमात बड़ी कुफार व मुशरिकीन की जमात पर ग़ालिब आ जाती है। फिर मुट्ठी भर मिट्टी के बारे में अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं, जो जंगे बदर में काफिरों के मुंह पर रसूलल्लाह ने फेंकी थी, कि मैदान जंग की झोपड़ी से रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर आए, अल्लाह ताला से दुआ और तज़र्रो की, ये मिट्टी काफिरों की तरफ फेंकी और फरमाया तुम्हारे चेहरे बिगड़ जाए। फिर अपने साथियों को हुक्म दिया कि फौरन धावा बोल दो यानी हमला कर दो। अल्लाह ताला की कुदरत के ये मिट्टी और कंकर मुशरिकीन की आंखों में जा गिरे, एक भी ऐसा न था जो इससे मुतदर्रर न हुआ हो और जिसको जंग से कासिर न रहना पड़ा हो। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया, वमा रमैता इज़ रमैता वलकिन अल्लाह रमा, यानी आपने मिट्टी ऐ नबी नहीं फेंकी थी, अल्लाह ताला ने फेंकी थी, आंखों में मिट्टी झोंक कर तुमने उन्हें सरंगो नहीं किया था, अल्लाह ताला ने किया था। चुनाचे तफसीर में जरीफ कबरी ने इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यौम बद्र में अपने दोनों हाथ उठाकर अल्लाह ताला से दुआ की कि ऐ अल्लाह, ये मिट्टी भर लोग मर जाएंगे तो कौन आपका नाम लेवा बाकी रहेगा। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर कहा कि मुट्ठी भर मिट्टी इन काफिरों की तरफ फेंक मारिए। रसूलुल्लाह ने ऐसा ही किया, काफिरों की नाक आंख और मुंह मिट्टी से भर गया और गर्द आलूदा आंधी से घबराकर वो पिछले पांव भागे और शिकस्त हो गई। मुसलमानों ने इनको कत्ल करते हुए उनका पीछा किया और कैद कर लिया। काफिरों को ये हजीमत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़े के सबब हुई। अब्दुर्रहमान बिन ज़ैद रहिमहुल्लाह कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन कंकर लिए थे, एक सामने फेंका, दो कंकर दुश्मन की फौज के सीधे व बाई तरफ फेंके थे। ये यौम बद्र का वाकया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह यौम हुनैन में भी किया था। चुनाचे हकीम बिन हिजाम रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि बद्र के रोज हमने आसमान से एक आवाज सुनी, गोया एक थाल में कंकर डालकर हलाए गए हों। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिट्टी फेंकने की आवाज थी, चुनाचे हमें हजीमत हो गई थी। फिर अल्लाह फरमाते हैं, वलियुबलिया अल्मुमिनीना मिन्हु बलाअन हसना, ताकि मुमिनीन अल्लाह ताला की इस नेमत को मालूम करें कि दुश्मन उनसे बहुत ज्यादा होने के बावजूद अल्लाह ताला ने मुसलमानों को गलबा दिया था, ताकि वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। हदीस में है कि अल्लाह ताला ने बड़ा अच्छा इम्तिहान हमसे लिया है, इन्नल्लाह समीउन अलीम,
बेशक अल्लाह ताला दुआओं को सुनने वाले हैं और जानते हैं कि कौन मदद के मुस्तहिक है और कौन नहीं। और फरमाया, ذَلِكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ مُوهِنُ كَيْدِ الْكَافِرِينَ, ये नुसरत हासिला की दूसरी बशारत है कि अल्लाह पाक मालूम कर रहे हैं कि वो काफिरों की चालों को नाकाम बना देने वाले हैं और मुस्तकबिल में उनको जलील करने वाले हैं और वो तबाह बर्बाद होने वाले हैं। إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. अगर तुम लोग फैसला चाहते हो तो फैसला तो तुम्हारे सामने आ मौजूद हुआ, और अगर बात आ जाओ तो ये तुम्हारे लिए निहायत खूब है, और अगर तुम फिर वही काम करोगे तो हम भी फिर वही काम करेंगे, और तुम्हारी जमीयत तुम्हें जरा भी काम न आएगी गो कितनी ही ज्यादा हो। और वाकई बात यह है कि अल्लाह ताला ईमान वालों के साथ हैं। सामने अभी शायद की तफसील समाप्त कीजिए। हक पर कौन, फैसला हो गया है। काफिरों से खिताब है कि अगर तुम पक्ष मांग रहे और अल्लाह ताला से कह रहे थे कि हमारे और दुश्मनों के दरमियान फैसला कर दीजिए, तो जो तुम मांगते थे वही हुआ। ऐ अल्लाह ताला, जिसने हमसे कतई ताल्लुक कर रखा है और गैर मानूस बातें हमें पेश कर रहा है, कल उसे जरूर कर दीजिए। ये तो उन्हीं काफिरों की मांग थी। पर ये आयत उतरी कि इन तस्तफ्तिहु फकद जाअकुमुल फतह, तुम फतह मांग रहे थे, लो फतह आ गई। सुद्दी रहिमहुल्लाह कहते हैं कि मुशरिकीन जंगे बदर के लिए जब मक्के से चलने लगे तो गिलाफ काबा को पकड़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगने लगे कि और कहने लगे, ऐ अल्लाह, दोनों फरीकों में यानी हम में और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों में जो आपके नजदीक अफजल है और जिसका किबला बेहतर किबला है उसकी मदद फरमाइए। चुनाचे अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं कि तुम जैसा कहते हो वैसी ही मैं तुम्हारी मदद करता हूँ, और वो मदद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होगी। चुनाचे इरशाद है कि वह इन तनता हूँ फहुवा खैरुल लकुम व इन तऊदू नऊद, यानी अगर तुम कुफर से बाज आ जाओगे तो उसके अंदर दीन और दुनिया में तुम्हारी भलाई है, और अगर तुमने फिर शिर्क और कुफर किया तो हम भी दोबारा सजा देंगे, और कुफर और बलालत का तुमने फिर इआदा किया तो हम भी फिर ऐसा ही मजा चखाएंगे, और दोबारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह व नुसरत देंगे, और तुम्हारी जमात ख्वाह कितनी ही ज्यादा क्यों ना हो कुछ तुम्हारे काम न आएगी, क्योंकि अल्लाह ताला जिसके साथ हो उस पर कौन गालिब आ सकता है। इन अल्लाह मअल मुमिनीन, अल्लाह ताला अपनी सल्तनत, अपनी कुदरत, अपने इल्म और इहाते के एतबार से अहले ईमान के साथ है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाहा व रसूलहु व ला तवल्लौ अन्हु व अंतुम तस्मऊन ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ کا کہنا مانو اور اللہ کے رسول کا، اور اللہ رسول کا کہنا ماننے سے روگردانی مت کرو، اور تم سن لیتے ہی ہو، اور تم لوگوں کی طرح مت ہونا جو دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم نے سن لیا حالانکہ وہ سنتے سناتے کچھ نہیں۔ بے شک بدترین خلائق اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ لوگ ہیں جو بہرے ہیں، گونگے ہیں، جو کہ ذرا نہیں سمجھتے، اور اگر اللہ تعالیٰ ان میں کوئی خوبی دیکھتے تو ان کو سننے کی توفیق دیتے، اور اگر ان کو اب سنا دیں تو ضرور روگردانی کریں گے بے روخی کرتے ہوئے۔ اے ایمان والو، تم اللہ تعالیٰ اور رسول کے کہنے کو بجا لایا کرو جبکہ رسول تم کو تمہاری زندگی بخش چیز کی طرف بلاتے ہوں، اور جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ آڑ بن جایا کرتے ہیں آدمی کے اور اس کے دل کے درمیان میں، اور بلا شبہ تم سب کو اللہ ہی کے پاس جمع ہونا ہے۔ سامعین، ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اللہ اور رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت واجب ہے۔ مؤمنین کو اللہ کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور ترک مخالفت کا حکم ہوتا ہے،
اور یہ کہ کافروں سے مشابہت نہ پیدا کرو، اور اسی لیے فرمایا لا تولوا عنہ، یعنی اطاعت اور امتثال امر نہ چھوڑو. وانتم تسمعون، یعنی حالانکہ تم جانتے ہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس بات کی طرف بلا رہے ہیں، اور ان لوگوں سے مشابہت نہ پیدا کر لو جو کہتے ہیں کہ ہاں ہم نے سنا، حالانکہ وہ کچھ نہیں سنتے. بعض کہتے ہیں کہ اس سے منافقین مراد ہیں، جن کا وطیرہ یہ تھا کہ زبان سے تو کہتے تھے کہ ہم سنتے ہیں، قبول کرتے ہیں، لیکن خاک نہیں سنتے تھے. پھر آگاہ فرمایا جا رہا ہے کہ بنی آدم کی یہ قسم فطرتاً ساری مخلوق سے بدتر ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک بدترین مخلوق. چوپایوں اور جاندار میں بدترین وہ ہیں جو حق بات سننے میں بہرے ہیں، حق بات بولتے نہیں، گونگے ہیں، عقل ہی نہیں رکھتے کیونکہ حق بات سمجھتے نہیں. یہ بدترین مخلوق ہیں اور یہ کافر انسان ہیں. جانور تو جس طرح فطرت پر پیدا شدہ ہیں اسی دھرے پر چل رہے ہیں، گویا اللہ تعالیٰ کے مطیع و فرما بردار ہیں. انسان تو عذرۂ فطرت عبادت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، لیکن پھر بھی یہ کفر کرتے ہیں، یعنی خلاف فطرت کرنے کی وجہ سے جانوروں سے بھی بدتر ہیں. اسی لیے انہیں جانوروں سے تشبیہ دی اور فرمایا کہ کافروں کی مثال ان جانوروں کی سی ہے جو پکارنے والے کا مطلب تو کچھ نہیں سمجھتا، صرف آواز کو سنتا ہے. پھر فرمایا بلکہ یہ کافر جانوروں سے بھی گئے گزرے ہیں، ایسے ہی لوگ انتہائی غفلت میں ہیں. صحیح بخاری میں ہے، کہا گیا ہے کہ اس سے مراد قریش کے بنی عبد الدار کے لوگ ہیں. بعض کا خیال ہے کہ اس سے منافق مراد ہیں. مشرکین و منافقین میں کوئی منافات نہیں، اس لیے کہ یہ دونوں فرقے بے عقل اور مسلوب الفہم ہیں، اور عمل صالح کرنے کی ان میں صلاحیت ہی نہیں. پھر ارشاد ہوتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ جانتے ہوتے، اور بالیقین اللہ جانتے ہیں کہ یہ سمجھانے سے سمجھ جائیں گے اور ان میں کوئی خیر ہو سکتی، تو اللہ انہیں سناتے، یعنی سننے کی توفیق دیتے اور قوت بھی. تقدیر کلام یہ ہے کہ چونکہ ان میں خیر ہی نہیں، اس لیے وہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، اور اگر فرض کریں اللہ تعالیٰ انہیں سنائے بھی تو بھی یہ کمبخت کی بھی رائے اختیار نہ کریں گے، اور پھر بھی اعراض ہی کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے میں ہی نجات ہے. اے ایمان والو، تمہاری ہی اصلاح اور مصلحت کی خاطر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں بلائیں تو فوراً قبول کر لو اور تعمیل حکم میں جلدی کرو. چنانچہ صحیح بخاری، ابو داود، ابن ماجہ وغیرہ میں ابو سعید ابن معاذ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ میں نماز پڑھ رہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، آپ نے مجھے آواز دی لیکن نماز میں ہونے کے سبب میں نہ جا سکا. نماز پڑھ کر میں پہنچا تو رسول اللہ نے فرمایا کہ کیوں اب تک نہیں آئے؟ کیا تم سے اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا رسول تمہارے ہی بھلے کے لیے تمہیں بلائے؟ تو فوراً حاضر ہو جاؤ. پھر فرمایا کہ میں یہاں سے چلنے سے قبل تمہیں قرآن کی ایک عظیم سورت تعلیم کروں گا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانے لگے تو میں نے یاد دلا دیا. غرض فوری تعمیل کا حکم ہے، اور روایت ہے کہ یہ واقعہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کا ہے. آپ نے وہ سورت سورہ فاتحہ بتائی اور فرمایا یہی سبع المثانی ہے، یعنی سات آیتیں ہیں جو ہر وقت نماز میں دہرائی جاتی رہتی ہیں. اس حدیث کا بیان سورہ فاتحہ کی تفسیر میں گزر چکا ہے. مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ لما یحیفون کے معنی ہیں حق کی خاطر. قتادہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہی قرآن ہے جس میں نجات، بقا اور حیات ہے. سدی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اسلام لانے میں ہی ان کی زندگی ہے اور کفر میں موت ہے. یا یہ کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں جنگ کے لیے بلائیں کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے تمہیں عزت بخشی، حالانکہ اس سے پہلے تم ذلیل تھے، اور ضعف کے بعد تمہیں قوت بخشی، اور پہلے تم کافروں سے مغلوب تھے پھر تم ان پر غالب ہو گئے. اللہ کا فرمان وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ جان رکھو اللہ تعالیٰ انسان اور انسان کے دل کے درمیان حائل ہو جاتے ہیں. مستدرک حاکم میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حائل ہے مؤمن اور کفر کے درمیان، اور کافر کے اور ایمان کے درمیان، کہ مؤمن کو کفر کرنے نہیں دیتے اور کافر کو ایمان لانے نہیں دیتے. مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس طرح حائل ہے کہ کافر کو سمجھنے نہیں دیتے. سدی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی اس کی قدرت نہیں رکھتا کہ اللہ کی اجازت کے بغیر ایمان لائے یا کفر کرے. قتادہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ آیت اس آیت جیسی ہے، یعنی سورہ قاف کی آیت نمبر 16، جس میں اللہ نے فرمایا نحن اقرب الیہ من حبل الورید، کہ ہم ان سے
उनकी शाहरख से भी ज्यादा उनके करीब है और बहुत सारी अहादीस इसके मुनासिब हाल वालिद हैं। चुनाचे सुनन तिर्मिज़ी नीर मुस्नद अहमद वगैरह में अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि अक्सर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे या मुकल्लिबल कुलूबी सब्बित कल्बी अला दीनिक, कि ए दिलों को बदलने वाले अल्लाह मेरे कल्ब को अपने दीन पर साबित कदम रखिए। तो हमने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आप पर और कुरान पर ईमान ला चुके हैं, क्या आपको हम पर कोई अंदेशा है? फरमाया हाँ, क्योंकि क्या अजब तुम बदल जाओ, क्योंकि लोगों के दिल अल्लाह ताला की दो उंगलियों के दरमियान है, जब चाहे बदल दे। और सुनन इब्न माजा ने सुनन नसाई अल कुबरा और इब्न अबी आसिम अस सुन्ना और इमाम अहमद की और मुस्नद वगैरह में नवास इब्न सबान रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि हर दिल अल्लाह ताला की दो उंगलियों के दरमियान है, कि अगर अल्लाह ताला उसको सीधा रखना चाहे तो वो सीधा रहता है, अगर चाहे बिगाड़ दें तो वो दिल बिगड़ जाता है। और फरमाया कि मीजान यानी तराजू अल्लाह ताला के हाथ में है, चाहे हल्का कर दें चाहे भारी। मुस्नद अहमद ने सुनन तिर्मिज़ी में उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है, कहती है कि मैंने कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या दिल बदल जाते हैं? फरमाया हाँ, अल्लाह ताला अगर चाहे तो इंसान के दिल को सीधा और मुस्तकीम रहने दें और अगर चाहें तो वो टेढ़ा कर दें। इसीलिए हम अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं कि रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब, यानी ए अल्लाह, ए हमारे रब, हिदायत पर होने के बाद हमारे दिलों को कज यानी टेढ़ा न होने दीजिए और अपनी तरफ से हमारे लिए रहमत भेजिए, आप बड़े अता करने वाले और बख्शने वाले हैं। मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ऐसी दुआ सिखलाइए कि मैं अपने लिए वो मांगती रहूं। तो फरमाया यूं दुआ मांगा करो, अल्लाहुम्मा रब्बन नबी मुहम्मदिन इग़फिर ली ज़म्बी, कि ऐ अल्लाह, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब, मेरे गुनाह को बख्श दीजिए, वज़हिब ग़ैज़ क़ल्बी, और मेरे दिल के गुस्से को दूर कर दीजिए, वो आजिरनी मिन मुदल्लातिल फितनी मा अहयैतनी, और मुझे गुमराह कर देने वाले फितनों से जब तक मैं जिंदा रहूं बचाए रखिए। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी आदम के कुलूब यानी दिल अल्लाह ताला के पास कल्बे वाहिद की तारीफ में है कि उन्हें जिस तरह चाहे फेरें। फिर फरमाया अल्लाहुम्मा मुसर्रिफल कुलूब, कि ए दिलों के फेरने वाले अल्लाह, सर्रिफ कुलूबना इला ताअतिक, हमारे दिलों को आप अपनी इताअत की तरफ फेर दीजिए। ये रिवायत मुस्लिम मुस्नद अहमद सहीह इब्न हिब्बान और अश-शारिआ अल-आजुरी में भी है। واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب, और तुम ऐसे वबा से बचो कि जो खास उन्हीं लोगों पर वाकई ना होगा जो तुमने उन गुनाहों के मुर्तकिब हुए हैं, और ये जान रखो कि अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाले हैं। सामईन अली सायद की तफसीर समाप्त कीजिए, खास की वजह से आम लोगों को अजाब, मोमिनीन को आजमाइश से डराया जा रहा है कि अल्लाह ताला की आजमाइश गुनहगार और नेकोकार सबसे मुतालक होगी, सिर्फ गुनहगार उसे मखसूस नहीं। जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा गया कि या अबू अब्दुल्लाह, आपको क्या हो गया है? अमीरुल मोमिनीन उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु कत्ल कर दिए गए, आपने उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को खो दिया, फिर उनके खून के दावेदार बन गए, दावेदार ही बनना था तो उन्हें कत्ल क्यों होने दिया? तो जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि अल्लाह ताला की आजमाइश थी जिसमें हम लोग मुब्तला हो गए, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर उमर और उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हुम के जमाने में कुरान के अंदर पढ़ते थे, वत्तकु फितनतन ला तुसीबन्नल लज़ीना ज़लमू मिनकुम ख़ास्सा, यानी तुम भी ऐसी आजमाइश में मुब्तला होगे जो सिर्फ जालिमों ही से मखसूस नहीं बल्कि सबका इम्तिहान होगा, लेकिन हमें गुमान भी न था कि हम ही को इससे साबिका पड़ेगा हत्ता कि वो आजमाइश हम पर आ पड़ी। ये रिवायत मुस्नद अहमद नीज मुस्नद बसार वगैरह में है। और मुसलमानों के दो गिरोह आपस में लड़ मरे
और उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु के कत्ल से फितने की इब्तिदा हो गई। हसन बसरी रहिमहुल्लाह से रिवायत है कि ये आयत अली, अम्मार, तलहा और जुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु के बारे में उतरी है। जुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु का बयान है कि हम हमेशा याद पढ़ते रहते थे, लेकिन क्या खबर थी कि इसका मिस्ताक हम ही होंगे। सुद्दी रहिमहुल्लाह का ख्याल है कि यह खासकर अहले बद्र के हक में उतरी है। जंगे जमल में वही इसका मिस्ताक बनी और आपस में लड़ बैठे। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा का ख्याल है कि इससे सिर्फ अस्हाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद हैं। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा इसकी तफसीर में फरमाते हैं कि मोमिनीन को हुक्म है कि बदी को अपने अंदर चलने न दें, जहाँ किसी को अमर मुनकर में मुब्तला देखें फौरन रोक दें, वरना अजाब सब पर होने लगेगा। यही तफसीर अच्छी तफसीर है। मुजाहिद रहिमहुल्लाह कहते हैं कि ये हुक्म तुम्हारे लिए भी है। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि तुम में से हर शख्स उस आजमाइश में मुब्तला होगा, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, बस तुम में से हर शख्स को फितनों की गुमराहियों से अल्लाह ताला की पनाह मांगनी चाहिए, क्योंकि ये तहजीर सहाबा और गैर सहाबा सब पर शामिल है। अगर से ये जरूर सही है कि खिताब सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हु से है, ये हदीस फितनों और आजमाइशों से डरने पर दलालत करती है, और इस मौजू से मुतालिक इंशाअल्लाह एक मुस्तकिल किताब में सराहत की जाएगी कि ये काम अइमा ने भी मुस्तकिल किताबों की सूरत में अंजाम दिया है। यहाँ जिस चीज का खुसूसियत से जिक्र है वो ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, जिसको इमाम तिर्मिज़ी ने अपनी सुनन में रिवायत किया है, अल्लाह ताला की कसम, जब तक तुम अम्र बिल मारूफ और नहीं आन मुनकर करते रहोगे अजाब न आएगा, और जहाँ बुरी बातों से तुमने रोकना छोड़ दिया और नेक काम की तरतीब से रुक गए, तो अल्लाह पाक तुम पर सख्त तरीन अजाब भेज सकते हैं। फिर तुम लाख दुआ करोगे, दुआ कबूल नहीं होगी, या ये कि अल्लाह ताला तुम पर दूसरी कौम को मुसलत कर देंगे, फिर तुम्हारी सारी दुआएं बेकार हो जाएंगी। अबू जिनान रहिमहुल्लाह कहते हैं कि मैंने गुलाम को हुज़ैफा रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ भेजा, तो वो उस वक्त ये कह रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में अगर एक बात भी कोई इस किस्म की कह देता तो उसको मुनासिब समझने लगते, लेकिन आज एक निशिस्त में तुम में से एक आदमी की जुबान से मैं ऐसे चार मुनाफिकाना कलिमात सुन रहा हूँ। तुमको चाहिए कि नेक कामों का हुक्म दिया करो, बुरी बातों से फौरन रोक दिया करो, लोगों को खैर पर उभारा करो, वरना तुम सब के सब अजाब में गिरफ्तार हो जाओगे, या अजाब इस नौयत का होगा कि तुम्हारे हाकिम बद लोग बना दिए जाएंगे, फिर अच्छे लोग भी लाख दुआएं करें कुछ ना होगा। सही बुखारी ने सुनन तिर्मिज़ी मुस्नद अहमद वगैरह में नुमान इब्ने बशीर रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि आप तकरीर कर रहे थे और अपनी दोनों उंगलियों से अपने कानों की तरफ इशारा कर रहे थे और कह रहे थे कि अल्लाह ताला के हुदूद पर कायम रहने वाले और अल्लाह ताला की हुदूद को तोड़ने वाले या उसमें सुस्ती और गफलत करने वालों की मिसाल यूं समझो जैसे चंद लोग किसी कश्ती में सवार हैं, कश्ती के ऊपर के लोग नीचे के लोगों की तकलीफ का सबब बने और नीचे के लोगों ने ऊपर के लोगों को तकलीफ पहुंचाई, यानी नीचे के लोगों को पानी की जरूरत हुई तो ऊपर गए ताकि पानी खींच लाएं, लेकिन ऊपर वालों को तकलीफ होने लगी तो कहने लगे अगर हम कश्ती के नीचे ही से कोई तख्ता हटाकर पानी की सबील कर लें तो ऊपर वालों को तकलीफ न होगी। गर्ज ये कि जाहिर है कि इसका यह नतीजा हुआ होगा कि कश्ती में पानी आने के सबब सब डूब गए होंगे, चाहिए कश्ती में सुराख करने से उन्हें रोक दिया जाए। इसी तरह अगर इन गुनहगारों को अगर तुम छोड़ दोगे, अमरे गुनाह से रोकोगे नहीं, तो कश्ती वालों की तरह तुम सब के सब हलाक हो जाओगे, अगर से कश्ती के ऊपर वालों की तरह तुम्हारा अपना कसूर ना हो, इसलिए कि ये सजा है इस बात की कि रोका क्यों नहीं। واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم
और उस हालत को याद करो जबकि तुम थोड़े थे, सरजमीन में कमजोर शुमार किए जाते थे, इस अंदेशे में रहते थे कि तुमको लोग नोच खसोट न लें। तो अल्लाह ताला ने तुमको रहने को जगह दी और तुमको अपनी नुसरत से कुव्वत दी और तुमको नफीस नफीस चीजें अता फरमाई ताकि तुम शुक्र करो। ऐ ईमान वालों, तुम अल्लाह ताला और रसूल के हुकूक में खलल मत डालो और अपनी काबिल हिफाजत चीजों में खलल मत डालो, और तुम तो जानते हो। और तुम इस बात को जान रखो कि तुम्हारे अम्बाल और तुम्हारी औलाद एक इम्तिहान की चीज है, और इस बात को भी जान रखो कि अल्लाह ताला के पास बड़ा भारी अजर है। सामही अब इन आयतों की तफसीर समाप्त कीजिए। कमजोर मुसलमानों के लिए अल्लाह की मदद। अल्लाह पाक उन नेमतों को बता रहे हैं जो मुमिनीन पर की गई, कि वो तादाद में कम थे, हमने उन्हें बढ़ा दिया, वो कमजोर थे और खायफ थे, हमने कवी बना दिया और खौफ के असबाब दूर कर दिए, गरीब और फकीर थे उन्हें पाक रिस्क दिया, उन्हें शुक्रगुजार बनाया, वो इताअत करने लगे और हर बात में फरमा बरदार हो गए। ये था हाल मोमिनीन का जबकि वो मक्के में थे और तादाद में बहुत थोड़े थे, कमजोर थे, मुशरिक मजूसी रूमी सब के सब उनकी किल्लत और अदम कुव्वत के सबब उनके कत्ल के दर पे हो गए थे। हर आन उन्हें खौफ था कि वो उचक लिए जाएंगे। यही हालत एक अरसे तक रही, फिर अल्लाह ताला ने उन्हें मदीने की तरफ हिजरत करने का हुक्म दिया। वहाँ उन्हें पनाह मिली, मदीने के लोगों ने उनकी मदद की, यौमे बद्र और दूसरी लड़ाइयों में उनका साथ दिया, जानो माल उन पर कुर्बान कर दिया क्योंकि वो अल्लाह ताला और अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करना चाहते थे। वज़कुरु इज़ अंतुम क़लीलुम मुस्तज़अफ़ून फ़िल अर्ज़। क़तादा रहिमहुल्लाह कहते हैं कि अरब में ये लोग बहुत ही खस्ता हाली में थे, इनकी जिंदगी बहुत तबाह थी, पेट से भूखे, जिस्म से नंगे, राह से बेराह, जो भी था बदनसीब। इन्हें तो खाने को न मिलता था बल्कि इन्हीं को खाया जा रहा था। हमें तो नहीं मालूम कि दुनिया भर में इनसे बढ़कर कोई भी जलील हालत में हो, लेकिन इस्लाम लाने के बाद क्या हुआ, यही जलील लोग मुल्कों पर काबिज हो गए, अमीर और बादशाह बन गए, रिज्क ढेरों मिलने लगा, बादशाहों पर भी हुक्म चलाने लगे। अल्लाह ताला ने इन्हें वो सब कुछ दिया जो आज तुम देख रहे हो। अब अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र करो, वो अल्लाह ही तो है जो हर एक को नेमतों से नवाजते हैं। शुक्रगुजार बंदों को पसंद करते हैं और दौलत और नेमत को और बढ़ाते हैं। अल्लाह और रसूल की खयानत का मफहूम। मुगिरा भी शोबा रजी अल्लाह कहते हैं कि बलिहाज मजमून ये आयत कत्ल उस्मान की पेशगोई से मुतालिक है, क्योंकि अमीर को फितना और फसाद पैदा करके कत्ल कर देना अल्लाह ताला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खयानत है। मुस्लिम और बुखारी में हाफिज इब्न अबी बलता रजी अल्लाह अन्हु का किस्सा यूं लिखा है कि उन्होंने कुफ्फार कुरैश को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कस्द से आगाह करने के लिए खत लिखा। ये फतह मक्का के वक्त की बात है। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगाह फरमा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीछे ही आदमी को दौड़ाया, वो खत पकड़ा गया, हातिब रजी अल्लाह को बुलाया गया। हातिब रजी अल्लाह ने अपने कसूर का एतराफ किया। उमर रजी अल्लाह कहने लगे, अल्लाह के रसूल इसकी गर्दन उड़ा दी जाए, उसने अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खयानत की है। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया, उमर जाने दी दो, ये बद्र के जिहाद में शामिल थे, क्या तुम्हें खबर नहीं कि मुजाहिदीन बद्र। गर्ज ये कि सही तर यही बात है कि आयत में उमूमियत है, अगरचे ये दुरुस्त है कि आयत का शान नुज़ूल एक सबब खास है और उलमा के नजदीक उमूम लफ्ज के कायल हो सकते हैं, खुसूस सबब नहीं तो न सही। और खयानत की तारीफ में छोटे बड़े लाजिम और मुतअद्दी सभी गुनाह शामिल हैं। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि यहाँ लफ्ज अमानत से वो सारे अमाल मुराद हैं जो अल्लाह ताला ने बंदों पर फर्ज कर रखे हैं। मुराद ये कि फरीजा को न तोड़ो, तर्के सुन्नत न करो, इर्तिकाब मासियत से बचो। और उवा बिन जुबैर रहिमहुल्लाह कहते हैं कि मतलब ये है कि ऐसा न करो कि सामने तो किसी की मर्जी, खयानत यही है, अमानत इसी से खत्म होती है। सुद्दी रहिमहुल्लाह कहते हैं कि अल्लाह ताला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खयानत यही है कि आदमी बाहमी खयानत करे। लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात सुनते थे, दूसरों से कह देते थे, इसकी खबर मुशरिकान की बात बहर सूरत अमानत हुआ करती है। बात को जहाँ सुना है वहीं छोड़ देना चाहिए, किसी के सामने किसी की बात दोहराना नहीं चाहिए अगरचे उससे मना किया हो। वअलमू अन्नमा अमवालुकुम वअौलादुकुम फितना।
फिर अल्लाह फरमाते हैं कि फितने से आजमाइश और इम्तिहान मुराद है कि औलाद देकर अल्लाह ताला आजमाते हैं कि तुम शुक्र करते हो या नहीं और औलाद की जिम्मेदारियां बजा लाते हो या नहीं, या ये कि उनकी मोहब्बत में अल्लाह से गाफिल हो जाते हो। अगर इस इम्तिहान में पूरे उतरोगे तो अल्लाह ताला के पास अजर अजीम है और फरमाया कि शर और खैर के जरिए हम तुमको आजमाएंगे और फरमाया कि ऐ मुमिनों, तुम्हारी औलाद और तुम्हारे अम्बाल अल्लाह ताला की याद से तुमको गाफिल न बना दें, अगर ऐसा होगा तो तुम बड़े घाटे में रहोगे। और अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हारी बीवियां और तुम्हारी औलाद दुश्मन है, इसलिए एहतियात को पेश नजर रखो। अल्लाह ताला के पास का सवाब और अल्लाह की जन्नतें उस माल और औलाद से कहीं बेहतर है। ये दुश्मन की तरह जरर रसा है और अक्सर इनमें से तुम्हारे लिए फायदा बख्श नहीं बनते। अल्लाह पाक दुनिया और आखिरत के मालिक हैं, कयामत में अल्लाह के पास सवाब अजीम है। सही बुखारी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है और इसी तरह मुस्लिम और इब्न माजा में कि तीन चीजों में जबरदस्त हलावत यानी मिठास ईमान है। नंबर एक, अल्लाह ताला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर चीज से ज्यादा महबूब होना। नंबर दो, जिससे भी मोहब्बत और खुलूस हो तो सिर्फ अल्लाह ताला की खातिर और लिल्लाहियत के तौर पर हो, जाती गर्ज शामिल न हो। नंबर तीन, आग में झोंक दिया जाना बेहतर समझे बनिस्बत इसके कि इस्लाम के बाद मुर्तद हो जाए। और सही बुखारी नीज मुस्लिम की एक और रिवायत में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अम्बाल और औलाद पर भी मुकद्दम समझने की बात मजकूर है। बुखारी और मुस्लिम की एक और रिवायत में है, रसूलुल्लाह ने फरमाया, अल्लाह की कसम ईमान नसीब ही नहीं अगर अपनी जान और माल और औलाद से ज्यादा मुझे ना चाहो, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तमाम चीजों से बढ़कर महबूब होने चाहिए। يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِن تَتَّقُوا اللَّهَ يَجْعَلْ لَكُمْ فُرْقَانًا وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ ऐ ईमान वालो, अगर तुम अल्लाह ताला से डरते रहोगे तो अल्लाह ताला तुमको एक फैसले की चीज देंगे और तुमसे तुम्हारे गुनाह दूर कर देंगे और तुमको बख्श देंगे और अल्लाह ताला बड़े फजल वाले हैं। और इस वाक़े का भी जिक्र नबी कीजिए जबकि काफिर लोग आपकी निस्बत तदबीर सोच रहे थे कि आपको कैद कर लें, आपको कत्ल कर डालें या आपको खारिज वतन कर दें, और वो तो अपनी तदबीरें कर रहे थे और अल्लाह ताला अपनी तदबीर कर रहे थे, और सबसे ज्यादा मुस्तहकम तदबीर वाले अल्लाह ताला हैं। सामईन, अभिनायकों की तफसील समाप्त कीजिए। अल्लाह ताला से डर जाना ही अच्छा है। ऐ मुमिनो, अगर तुम अल्लाह ताला से डरो तो अल्लाह ताला तुमको दीन और दुनिया में नजात दे देंगे। फुरकान से मुराद नजात या मदद या हक व बातिल में फैसला मुराद है। ये तफसीर इब्ने इसहाक की तफसीर तफसीर मा सबक से ज्यादा आम है, इसलिए कि जो अल्लाह ताला से डरेगा अल्लाह के अहकाम बजा लाएगा, अल्लाह की मना करदा बातों से इज्तनाब करेगा, मारिफत हक व बातिल की उसे तौफीक होगी या उसकी नजात व मदद का सबब होगा, उसके गुनाहों का कफारा होगा, अल्लाह ताला गफ्फार व सित्तीर बन जाएंगे यानी बख्शने वाले और गुनाहों को खताओं को छुपाने वाले। अल्लाह ताला से जजाए अजीम का वो हकदार होगा, जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह हदीद की आयत नंबर 28 में फरमाया, ऐ मुमिनो, अल्लाह ताला से डरो और रसूल अल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, अल्लाह ताला तुम पर दोहरी रहमत नाजिल फरमाएंगे, वो तुम्हें एक नूर देंगे कि उसकी रहनुमाई में चलोगे, वो तुम्हें बख्श देंगे, वो बड़े बख्शने वाले मेहरबान हैं। कुफार की मजलिस शूरा में कत्ल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नापाक साजिश। अब काफिर ये चाल चलना चाहते हैं कि तुमको ऐ मुसलमानों कैद कर दें या कत्ल कर दें या वतन से निकाल दें। इस बात के माने कैद और हबस के हैं, मतलब ये है कि वो तुम्हारे साथ कोई बुरा इरादा रखते हैं। काफिरों ने जब ये मशवरा किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैद या कत्ल कर दें या देश निकाल दें, तो अबू तालिब ने भतीजे से पूछा, यानी रसूल अल्लाह से, क्या तुम्हें कुछ खबर है कि ये काफिर तुम्हारे साथ क्या कसद रखते हैं? तो रसूल अल्लाह ने फरमा दिया कि कैद या कत्ल या जिलावतनी। तो अबू तालिब ने पूछा, तुम्हें किसने खबर दी? रसूल अल्लाह ने फरमाया, मेरे रब ने खबर दी। अबू तालिब ने कहा, तुम्हारे रब बहुत अच्छे रब हैं, हमेशा अल्लाह से खैर के तालिब रहो।
सच तो ये है कि अबू तालिब का जिक्र इसमें बहुत ही अजीब है बल्कि काबिल इनकार है, इसलिए कि ये आयत मदनी है और ये वाकया और कुरैश का इस तरह मशवरा करना हिजरत की रात था और अबू तालिब की मौत तो उससे भी 3 साल पहले वाकई हो चुकी थी। अबू तालिब की मौत ही के सबक तो काफिरों को इतनी जुरत और हिम्मत भी हुई थी, क्योंकि अबू तालिब तो हमेशा रसूलल्लाह की हिमायत और मदद करते रहते थे और भतीजे की हिफाजत में कुरैश का मुकाबला करते थे। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से मर्जी है कि सरदारान कुरैश की एक जमात ने मजलिस शूरा की और रसूलल्लाह को जरा बसानी के दर पे हुए। इस मजलिस में इब्लीस भी एक शेख जलील की सूरत में आया। लोगों ने पूछा, तुम कौन हो? उसने जवाब दिया, मैं अहले नजद का शेख हूँ। मैंने सुना कि तुम लोग मजलिस शूरा कर रहे हो, मैं भी चला आया ताकि मेरी नसीहत और मशवरे से तुम महरूम न रहो। लोगों ने कहा, आइए जरूर आइए। वो कहने लगा कि तुम लोग इस शख्स यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खूब फिक्र और तदबीर से काम लो, वरना बहुत मुमकिन है कि वो तुम पर छा जाए। चुनाचे एक ने राय दी कि उसे कैद कर देना चाहिए, हत्ता कि वो कैद ही में हलाक हो जाए, जैसा कि जुहैर और नाबिका शायरों को इससे पहले कैद कर दिया था और वो वही तादम मर्ग यानी मरते दम तक सरते पड़े रहे, और ये भी तो एक शायर ही है महाजल्ला। इस पर वो शेख नजदी यानी इबलीस चीख उठा कि मेरी तो हरगिज ये राय नहीं, अल्लाह ताला की कसम उनका रब उन्हें वहां से निकाल ले जाएंगे, वो अपने साथियों में पहुंच जाएगा, फिर वो हमला करके तुमसे सब कुछ छीन लेगा और तुम्हारे शहरों से तुमको निकाल बाहर करेगा। लोगों ने कहा, शेख ने सच कहा, कोई दूसरी तजवीज पेश करो। दूसरे ने राय दी, इसको अपने मुल्क ही से निकाल बाहर करो और चैन पाओ, जब वो यहाँ रहेगा ही नहीं तो तुम्हें इससे फिर अंदेशा ही क्या है, इसका ताल्लुक तुम्हारे सिवा किसी और से रहेगा, तुम्हें क्या वास्ता। ये सुनकर शेख नजदी यानी इबलीस ने कहा, अल्लाह ताला की कसम ये राय भी ठीक नहीं, क्या तुम्हें इसकी शीरी जुबानी की खबर नहीं? वो अपनी बातों से सबका दिल मोह लेता है, अगर तुमने ऐसा किया तो वो बाहर जाकर सारे अरब को मिला लेगा, उसके सारे हिमायती मिलकर हमला कर बैठेंगे और तुम्हें अपने वतन से निकाल देंगे, तुम्हारे शरीफ लोग कत्ल हो जाएंगे। लोगों ने कहा, शेख सच कहता है, कोई और राय पेश हो? तो अबू जहल ने कहा, मैं एक मशवरा देता हूँ, अगर तुम सोचो तो उससे बेहतर कोई दूसरी राय नहीं हो सकती, हर कबीले से तुम एक एक नौजवान चुन लो जो बहादुर और शरीफ हो, हर एक के पास तलवार हो, सब मिलकर उस पर यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुफ़ातन एक ही बार कर बैठें, जब वो कत्ल हो जाए तो उसका खून कबाइल में बढ़ जाएगा। ये तो मुमकिन नहीं कि बनी हाशिम का एक कबीला कुरैश के सारे कबीलों से लड़ाई मोल ले, मजबूरन बनी हाशिम को उसके कत्ल की दियत कबूल करनी पड़ेगी, दियत दे देंगे हमको चैन मिल जाएगा। शेख नजी ने कहा, वल्लाह ये राय ठीक रही, इससे बेहतर कोई राय नहीं। इस पर इत्तफाक राय के बाद मजलिस बर्खास्त हो गई। अब जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आज की रात बिस्तर पर न सोना और काफिरों की साजिश से इत्तला दे दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रात अपने बिस्तर पर न सोए और उसी वक्त हिजरत का हुक्म दे दिया। मदीने आने के बाद अल्लाह पाक ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह अनफाल नाज़िल फरमाई, अपनी नेमतों का जिक्र फरमाया और फरमाया कि यमकुरूना वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, वो कुफार और मुशरिकीन चाल चलते हैं और अल्लाह ताला भी चाल चलेंगे, अल्लाह ताला बड़े मुदब्बिर हैं। उनका कौल था, तरब्बसु बिही रैबल मनून हत्ता युहलक, इसी की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, अम यकुलूना शाइरुन नतरब्बसु बिही रैबल मनून, क्या ये कुफार और मुशरिकीन यूं कहते हैं कि ये यानी हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर हैं, हम इसके बारे में हादसा मौत का इंतजार कर रहे हैं? चुनाचे उस दिन का नाम ही यौमुज़्ज़हमा पड़ गया, क्योंकि उस रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की साजिश की गई थी। उनके इन्हीं इरादों का जिक्र अल्लाह ताला ने सूरह इसरा की आयत नंबर 76 में फरमाया, وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا وَإِذًا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا مِنْ هَا। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म इलाही के इंतजार में थे और जब कुरैश ने कत्ल का इरादा कर लिया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रजी अल्लाह को बुलाया और हुक्म दिया कि मेरे बिस्तर पर लेट जाओ। अली रजी अल्लाह सब्ज चादर ओढ़ कर लेट गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले, लोग दरवाजे पर दिखाई दिए। रसूलुल्लाह ने एक मुट्ठी भरकर मिट्टी ली
उनकी तरफ फेंकी, उनकी आंखें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से फिर गईं। आप सूरह यासीन की इनायतों को तिलावत फरमा रहे थे, यासीन वल कुरान अल हकीम ता फअगशैनाहुम फहुम ला युबसिरून पढ़ते हुए निकल गए। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से मर्जी है कि फातिमा रजी अल्लाह अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रोती हुई आईं। रसूलुल्लाह ने फरमाया, क्यों रोती हो? फातिमा रजी अल्लाह अन्हा ने कहा, कैसे न रोऊं, ये कुरैश के लोग लात और उज्जा अपने माबूदाने बातिला की कसमें खा खा कर वादे किए हुए हैं कि आपको देखकर हमला करके कत्ल कर देंगे और हर एक इनमें से आपके कत्ल में हिस्सा लेना चाहता है। रसूलुल्लाह ने फरमाया, बेटी वजू के लिए पानी लाओ। रसूलुल्लाह ने वजू किया, काबतुल्लाह की तरफ चले। कुरैशियों ने कहा कि ये वही है, लेकिन साथ ही उनके सर नीचे को झुक गए, गर्दनें टेढ़ी हो गईं, वो अपनी निगाहें उठा न सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुट्ठी भर कर मिट्टी उठाई और उनकी तरफ फेंकी और कहा, चेहरे बिगड़ जाए, जिसको ये कंकरी लगी यौमे बद्र यानी बद्र की जंग के मौके में, वो काफिर जरूर कत्ल हुआ। ये रिवायत मुस्नद अहमद, नीर मुस्तदरक हाकिम और इब्ने हिब्बान की है। गर्द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके गार में जा पहुंचे, अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु को साथ ले लिया। चुनाचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में 3 दिन ठहरे रहे। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि वो मुशरिकीन चाल चलते हैं तो हम भी अपनी चाल बताते हैं, देखो कैसे उन काफिरों से नजात दे दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्के से मदीना सफर करने के हिजरत के इस अजीम वाकये का तफसीली तज़किरा मुस्नद अहमद की हदीस नंबर 2 अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु और दीगर हदीस की मशहूर किताबों में मौजूद है। وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ। और जब उनके सामने हमारी आयतें पढ़ी जाती हैं तो कहते हैं कि हमने सुन लिया, अगर हम इरादा करें तो इसके बराबर हम भी कहलाएं। ये तो कुछ भी नहीं, सिर्फ बेसनद बातें हैं जो पहलों से मनकूल चली आ रही हैं। और जबकि उन लोगों ने कहा कि ऐ अल्लाह ताला, अगर ये कुरान आपकी तरफ से वाकई है तो हम पर आसमान से पत्थर बरसाइए या हम पर कोई दर्दनाक अजाब वाकई कर दीजिए, और अल्लाह ताला ऐसा न करेंगे कि इनमें आपके ऐ नबी होते हुए इनको अजाब दें, और अल्लाह ताला इनको अजाब न देंगे जिस हालत में कि वो इस्तग़फ़ार भी करते रहते हैं। सामईन, अभी आयतों की तफसीर समाप्त कीजिए। कुफार का बातिल दावा और अजाब का मुतालिबा। कुरैश के कुफर और तमर्रुद की खबर दी जा रही है कि कुरान सुनकर वो कैसा दावा बातिल करते हैं। कहते हैं कि हमने जो ये कुरान सुना है चाहे तो हम भी ऐसा कह दें। ये सिर्फ उनका दावा ही दावा है और कौल बिना फ़ेल है। चुनाचे इस पर बार बार कुरान में तहदी यानी चैलेंज की गई है। चैलेंज दिया गया है कि ऐसी एक सूरत ही बना लाओ, लेकिन वो ऐसा न कर सके। ऐसा कहकर वो खुद अपने नफ्सों को धोखा दे रहे हैं और अपने झूठे हम ख्यालों को भी धोखे में रखे हुए हैं। कहते हैं कि ये कहने वाला नबर बिन हारिस था। ये बेदीन बिलाद फारिस की तरफ गया हुआ था, वहाँ के ईरानी बादशाहों रुस्तम व इस्फंदियार की तारीख पड़ा हुआ था, और जब वापस हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जती वाकई हो चुकी थी। रसूलुल्लाह लोगों को कुरान सुनाते रहते थे और जब रसूलुल्लाह मजलिस खत्म करते थे तो ये कमबख्त नबर बैठ जाता और ये ईरानी बादशाहों की तारीख बयान करके कहता, बताओ किसने अच्छी किस्सा खवानी की है, मैंने या मोहम्मद ने? और जब अल्लाह ताला ने यौमे बद्र में मुसलमानों को कामयाबी बख्शी और बाद मुशरिकीन मक्का गिरफ्तार हुए तो रसूलुल्लाह ने इसको भी गर्दन जदनी करार दिया और इसकी भी गर्दन उड़ा दी गई। मिकदाद इब्न अस्वद रजी अल्लाह ने इसको कैद किया हुआ था। सईद बिन जुबैर रहमहुल्लाह कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्र के रोज 3 कैदियों को कत्ल का हुक्म दिया था, उकबा इब्न अबी मुईद, तुआइमा इब्न अदी और नबर इब्न हारिस। नबर मिकदाद रजी अल्लाह का कैदी था।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کے قتل کا حکم دیا تو مقداد رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول، یہ تو میرا قیدی ہے، مجھے ملنا چاہیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے کتاب اللہ کا منہ چڑھایا ہے، چنانچہ قتل کا حکم ہو گیا۔ مقداد رضی اللہ نے اپنی اسیر کی طرف پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو توجہ دلائی تو رسول اللہ نے یہ دعا کی کہ اے اللہ، آپ اپنے فضل سے مقداد کو بہت کچھ دے دیجئے۔ تو مقداد رضی اللہ عنہ کہنے لگے، اللہ کے رسول، اصرار کے ساتھ مطالبے سے میری یہی تو غرض تھی کہ آپ سے دعا کرا لوں۔ اسی نبر کے بارے میں یہ آیت اتری، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، آخر تک۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ نے طعیمہ کے بجائے مطعم بن عدی کا نام کہا ہے، اور یہ بات غلط ہے، اس لیے کہ مطعم بن عدی تو بدر کے روز زندہ ہی نہیں تھا۔ اسی لیے اس روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتا اور ان مقتولین میں سے کسی کا سوال کرتا تو میں اس کو یہ قیدی دے دیتا۔ یہ روایت صحیح بخاری، نیز ابو داؤد وغیرہ میں ہے۔ رسول اللہ نے یہ اس لیے فرمایا کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت بچایا تھا جبکہ آپ طائف کے ظالموں سے پیچھا چھوڑا کر مکے واپس ہو رہے تھے۔ اساطیر اسطورہ کی جمع ہے، یعنی وہ کتابیں اور اقتباسات جو سیکھ کر لوگوں کو سنائے جاتے ہیں اور یہ محض افسانے ہوتے ہیں، جیسا کہ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے یعنی سورہ فرقان کی آیت نمبر 5 میں فرمایا ہے، وقالوا اساطیر الاولین اکتتبہا فہی تملا علیہ بکرتن واصیلا قل انزلہ الذی یعلم السر فی السماوات والارض انہ کان غفورا رحیما۔ کافر کہتے ہیں کہ یہ قرآن تو متقدمین یعنی پہلوں کے جھوٹے افسانے ہیں جنہیں لکھ لیا گیا اور شب و روز سنایا جاتا رہتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے وہ اس سے درگزر فرما کر اس کی توبہ قبول کرتے ہیں۔ وہ اللہ تو آسمان و زمین کے بھیدوں کو جانتے ہیں اور یہ قرآن اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ کافر کہتے ہیں کہ اے اللہ، اگر یہ قرآن حق ہے تو آسمان سے ہم پر پتھر برسائیے، عذاب علیم ہمیں دیجیے۔ یہ دعا ان کے کمال جہل و نادانی و سرکشی و عناد کے سبب سے ہے، اسی بیوقوفی میں وہ بدنام ہے۔ انہیں تو چاہیے تھا کہ وہ دعا یوں مانگتے کہ اے اللہ، اگر یہ قرآن آپ ہی کی طرف سے ہے تو ہمیں اس کے اتباع کی توفیق عنایت فرمائیے، لیکن انہوں نے تو اپنی جان پر عذاب مول لے لیا اور سزا کے لیے جلدی کرنے لگے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ لوگ عذاب کے لیے جلدی کرتے ہیں، ارے عذاب کا اگر ایک دن مقرر نہ ہوتا تو عذاب انہیں فوراً ہی آ پکڑتا کہ انہیں خبر تک نہ ہوتی۔ وہ کہتے ہیں کہ قالوا ربنا عجل لنا الى آخر، اور سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج۔ گزشتہ امتوں کے جاہلوں نے بھی تو ایسا ہی کہا تھا۔ شعیب علیہ السلام کی قوم کہتی ہے کہ اے شعیب، اگر تم سچے ہو تو ہم پر آسمان گرا دو، یا کہ اللہ تعالیٰ، اگر یہ آپ کی طرف سے حق ہے تو ہم پر آسمان سے تنگ باری کیجیے۔ ابو جہل ابن ہشام نے یہی کہا تھا کہ اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندک فامطر علینا حجارۃ من السماء او ائتنا بعذاب الیم، کہ اگر یہ سچا قرآن ہے تو اے اللہ، آسمان سے ہم پر پتھر کیوں نہیں برسا دیتے؟ کہ یہ آیت اتری، وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، یعنی جب تک آپ اے نبی ان کے درمیان میں ہیں اللہ تعالیٰ انہیں عذاب نہ دیں گے، یا جب تک کہ وہ استغفار کرتے ہیں۔ یہ روایت بخاری اور مسلم کی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 94 میں فرمایا، لقد جئتمونا فرادا، یعنی تم اے کفار و مشرکین ہمارے پاس اکیلے اکیلے آج آ گئے ہو، یعنی قیامت کے دن، جیسا کہ پہلی دفعہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا دنیا میں۔ عطا رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس مضمون کی 10 آیتیں قرآن پاک میں ہیں۔ بریدہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں نے عامر بن العاص رضی اللہ عنہ کو جنگ احد میں گھوڑے پر سوار ٹھہرا ہوا دیکھا، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اے پروردگار، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتے ہیں اگر وہ سچ ہے تو مجھے گھوڑے سمیت زمین میں دھسا دیجیے۔ یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب عامر بن العاص رضی اللہ عنہ ایمان نہیں لائے تھے، ابھی کافر ہی تھے اور مشرکین کی جانب سے غزوہ احد میں رسول اللہ سے لڑنے کے لیے آئے تھے، بعد میں یہ مسلمان ہوئے اور جلیل القدر صحابہ میں آپ کا شمار ہوتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود کفار کے لیے باعث حفاظت۔ اس امت کے جاہلوں کا بھی ایسا ہی قول تھا۔ اللہ پاک اپنی آیت کو پھر دہراتے ہیں اور ان پر اپنی رحمت کا ذکر فرماتے ہیں کہ جب تک وہ استغفار کرتے ہیں
और आपकी मौजूदगी इनके अंदर है, हम इन पर अजाब आसमानी नाजिल न करेंगे। मुशरिकीन बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ करते थे और कहते थे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते बस बस यहीं तक बोलो, आगे न बढ़ो। लेकिन कुफार साथ ही ये भी बोलते इल्ला शरीकन हुवा लक तमलिकु वा मलक, कि अल्लाह आपका कोई शरीक नहीं, हम हाजिर हैं, अल्लाह आपका कोई शरीक नहीं, लेकिन आपका एक शरीक है, उसके मालिक भी आप ही हैं और उसकी मिल्कियत के मालिक भी आप ही हैं। और फिर साथ ही कहते गुफरानक, ऐ अल्लाह माफ कीजिए। चुनाचे अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी कि तुम जब तक इनमें हो ऐ नबी, वो अल्लाह इन मुशरिकीन और कुफार को अजाब से महफूज रखेंगे। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि इनको दो अमानी हासिल थी, एक तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद, दूसरे इनका बाद अज शिर्क व इस्तिग़फ़ार। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद सिर्फ इनका इस्तिग़फ़ार सबब मुआफ़ी रह गया। कुरैश आपस में कहते थे कि अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे दरमियान बुज़ुर्ग